I am wise. I am relaxed. I am calm. I am at one. I am in command of my life. I am loving my life. I am connected to all that is. I am in the moment. I am right here, right now. I am fully present. I am taking bold steps. I am moving forward with confidence. I am achieving. I am motivated. I am driven. I am successful. I am a born leader. I am successful. I am energy. I am disciplined. I am focused. I am present. I am love. I am joyous. I am happiness. I am valuable. I am rich. I am abundance. I am the master of my own thoughts. I am courageous. I am wise. I am enough. I am fulfilled. I am grateful. I am gratitude. I am peaceful. I am loving. I am a millionaire. I am rich. I am expansive. I am healthy. I am strong. I am living a great life. I am boundless. I am positive. I am happy with who I am. I am optimistic. I am hopeful. I am confident. I am healthy. I am wealthy. I am wise. I am strength. I am energetic. I am powerful.
I am open to receive. I am abundant. I am blessed. I am wealthy. I am rich. I am successful. I believe in myself. I am motivated. I am dedicated. I am confident. I am fearless. I am taking action today. I am powerful. I am persistent. I am strong. I am balanced. I am positive. I am peaceful. I am freedom. I am open. I am wise. I am relaxed. I am calm. I am at one. I am in command of my life. I am loving my life. I am connected to all that is. I am in the moment. I am right here, right now. I am fully present. I am taking bold steps. I am moving forward with confidence. I am achieving. I am motivated. I am driven. I am successful. I am a born leader. I am successful. I am energetic. Namaskar, friends. Welcome to the rapid webinars. Hello. Am I audible to all of you? Jinko meri awaaz aa rahi hai, please plus one ka sign denge. Namaskar friends, welcome to rapid webinars, rapid Zoom webinars till lockdown day 2. Sabhi logo ka swagat hai. Aur mujhe samajh mein aa gaya ki awaaz aa rahi hai meri sabko. Agar kisi ko bhi problem hai to wo log apne fellow members se baat kar sakta hai. Theek hai? To bahut zyada der na karte hue hum log webinar ki start karenge. Just
जी तो हम आज का प्रेजेंटेशन शुरू कर रहे हैं। क्या सभी को स्क्रीन प्रेजेंटेशन दिखाई दे रही है? अगर दिखाई दे रही है तो सब लोग प्लस वन का साइन देंगे। ओके तो दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है CRU इंटरनल एक्सचेंज, ठीक है। और आज की जो हमारी पूरी ट्रेनिंग होगी वो हिंदी सेशन हिंदी में होगी। इस ट्रेनिंग को शुरू करने से पहले मैं थोड़ा सा आपको कंपनी के कुछ डिस्क्लेमर्स हैं उनके बारे में मैं बताना चाहूँगा। और उससे पहले आज का प्रोग्राम जो हमारे टॉपिक्स रहेंगे आप उस पर उसको एक बार आप नज़र मार लीजिए, स्क्रीन पे आपके दिखाई दे रहा है। आज हम बात करेंगे CRU इंटरनल एक्सचेंज की फंक्शनैलिटी, स्टेकिंग और डिपो अकाउंट एंड कंपाउंडिंग कैलकुलेशंस एंड देन क्वेश्चन एंड आंसर्स। क्वेश्चन एंड आंसर्स आज का जो हमारा सेशन होगा इसी से रिलेटेड रहेंगे। तो मैं अपने बारे में बताऊंगा, मेरा नाम अतुल कुमार गुप्ता। जो लोग आज इस प्रोग्राम को फर्स्ट टाइम अटेंड कर रहे हैं उनके लिए मेरा इंट्रोडक्शन है, बाकी शायद काफ़ी लोग मुझे पहले से जानते होंगे। आई एम अ रिप्रेजेंटेटिव ऑफ लीडरशिप काउंसिल इंडिया इन न्यू इकोनॉमिक एवोल्यूशन ऑफ द वर्ल्ड एंड क्रिप्टो यूनिट प्रोग्राम। सो माय रैंक इज टॉप मैनेजर इन न्यू इकोनॉमिक एवोल्यूशन ऑफ द वर्ल्ड पार्टनर प्रोग्राम। आई एम अ क्वालिफायर ऑफ मास्टर ट्रॉफी लेवल 1 एंड लेवल 2। आई एम अ मेंबर ऑफ VIP CRU क्लब। MBA in marketing and human resource and I'm a law graduate and I'm also an international speaker. So compliances ke bare mein baat kar lete hain. Hamari company dosto koi registered advisor aur broker nahi hai. Jo bhi information aapke paas newsletters aur alerts mein aati hai, live sessions mein aati hai, ye sirf educational purpose ke liye hai. Jo bhi information hamare yahan offer ho rahi hai, aap logo ko bataya ja raha hai, इसको सिर्फ एक रिकमेंडेशन और एडवाइस ही समझिए। और दोस्तों आप ये लोग समझते होंगे, आप लोग बात बताने की जरूरत नहीं है कि कोई भी बिजनेस अपॉर्चुनिटी या मार्केटिंग वेंचर आता है उसमें कुछ छुपे हुए रिस्क होते हैं, ठीक है, और उन रिस्क के लिए हम लोग स्वयं ही जिम्मेदार होते हैं। तो कोई भी अगर रिस्क कहीं होता है तो उसके लिए आप किसी और को जिम्मेदार नहीं ठहरा सकते। इस पूरी प्रेजेंटेशन में कोई भी जो फिगर आपके सामने होगी वो जो सिर्फ इलस्ट्रेटिव पर्पस के लिए होगी और उसको आप कोई गारंटी नहीं मांग सकते, ठीक है। सबसे महत्वपूर्ण, हम लोग यहाँ पर कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं देते हैं, ठीक है, ना हमारे पास ऐसा करने का लाइसेंस है। और जो भी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ दी जा रही है उसको प्रॉपरली आप नोट डाउन कीजिए और कोई भी कदम उठाने से पहले अपनी ड्यू डिलिजेंस का इस्तेमाल जरूर करें या अपने जो लाइसेंस्ड अकाउंटेंट और फाइनेंशियल कंसल्टेंट आपके चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हैं जो आपको फाइनेंस में जिनसे आप कंसल्टेंसी लेते हैं उन आपके रीजन में, उनसे आप जरूर मुलाकात करें, राइट। सो आगे बढ़ते हैं। तो आप हैं मिस्टर एंद्री होवरतोव, सर के बारे में ज्यादा बताने की जरूरत नहीं है, ऑलरेडी हम लोग कल इनके बारे में चर्चा कर चुके हैं, आप स्क्रीन पर पढ़ सकते हैं और इनको गूगल कर सकते हैं, बहुत सारे अवार्ड इनके नाम है। रशियन में एक लाइव सेशन सर का हमेशा रहता है रशियन के टीवी चैनल्स में, और मेलन रिच मैगजीन के और फाइनेंस टाइम्स जो बिजनेस जर्नल जो बहुत बड़ी एक प्लेटफॉर्म है उन पे सर को बेस्ट बिजनेस कोच का अवार्ड मिल चुका है। और ये जितना भी प्रबंध तंत्र है जो हमारे सामने है ये सब आंद्रे होवरतोव सर के द्वारा ही रचा गया है, तो ही इज द ग्रेट मैन, बिग सैल्यूट टू हिम। सो लॉन्च ऑफ इंटरनल CRU एक्सचेंज हम बात करेंगे। दोस्तों जैसे कि आपको पता था ये हमारा जो न्यू इकोनॉमिक एवोल्यूशन ऑफ द वर्ल्ड का जो मिशन है ये स्टार्ट हुआ था 30th March 2019, आज से एक महीना कुछ चार दिन पहले, ठीक है। तो उस समय जिन लोगों ने इस प्रोग्राम में पार्टिसिपेट किया था उनको लगभग 350 दिन से ऊपर हो चुके हैं और उनकी अब अनलॉकिंग शुरू हो गई है, ठीक है। जैसे आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, अनलॉकिंग ऑफ पॉइंट्स फॉर CRU टोकन्स 350 डेज 11.5 मंथ्स आफ्टर पेमेंट फॉर EIPs विच इंक्लूड बोनस पॉइंट फॉर CRU टोकन। यानी जिन्होंने भी अपने एजुकेशन इंफॉर्मेशन पैकेजेस CRU के पैकेजेस आज से लगभग 11.5 महीने 350 दिन पहले लिए थे, ठीक है, आज उनके जो CRU टोकन हैं वो रिलीज हो गए हैं, आज उनके 1% CRU टोकन अनलॉक हो गए हैं। मैं एग्जाम्पल बताता हूँ,
जिन लोगों ने 30 मार्च 2019 को परचेज किया था उनका जो सीआरयू का जो लॉकअप है वो ओपन हुआ है 1 मार्च 2020 से 20 मार्च 2020 तक, ठीक है। जिन लोगों ने भी 30 मार्च को पहले स्टेज में शुरुआत की थी, सीआरयू के पैकेजेस लिए थे, उनका 1% आज कंपनी ने अनलॉक कर दिया है, रिलीज कर दिया है, और वो लोग इसको जो है इसको जो है इंटरनल कंपनी का जो इंटरनल एक्सचेंज सेटअप है, मैं भी आपको लाइव दिखाऊंगा, उसमें वो लोग एक्सचेंज कर सकते हैं, सेल नहीं कर सकते, एक्सचेंज कर सकते हैं। सेल जब होता है दोस्तों, जब हम एक्सटर्नल एक्सचेंज पे जाएंगे, जो हम कंपनी के अपने ब्लॉकचेन पे अपने जो है प्लेटफॉर्म पर जब हम जाएंगे तब हम लोग इसको सेल कहेंगे, अभी इसको हम एक्सचेंज कहेंगे। तो आपको ये चीज ध्यान रखनी है अपने लोगों में बात करते हुए, अपनी टीम में बात करते हुए, क्योंकि यहाँ पर आप जो भी एक्सचेंज करेंगे उनके बदले कंपनी आपको यूनिट्स दे देगी और उस यूनिट को आप अपने तरीके से जो है उसको कैश डाउन करा सकते हैं। तो जो 30 मार्च 2019 को आए थे उनकी लॉकअप ओपनिंग 1 मार्च 2020 से 20 मार्च 2020 तक हो रही है, और जो लोग इसी से एग्जाम्पल, दूसरा एग्जाम्पल है कि जो लोग 15 जून 2019 में आए थे उनकी लॉकअप ओपनिंग 10 मई 2020 से 5 जून 2020 तक, लगभग 350 दिन में उनकी भी लॉकअप ओपनिंग हो रही है। यानी जो जिस लेवल पर जिसने खरीदारी करी थी आज से एक साल पहले, उनकी 1% की अनलॉकिंग होती जाएगी, और कंपनी का जो ब्रैकेट है वो हर वीक में कंपनी उस ब्रैकेट की जो रेट्स हैं, जो सीआरयू के जो रेट्स होंगे, एक्सचेंज सीआरयू खरीदने के जो रेट्स होंगे, उसकी पुनर्समीक्षा कंपनी वीक वाइज करेगी, हर वीक इसका ब्रैकेट चेंज होता रहेगा, ठीक है। और ये जो अनलॉक सीआरयू पॉइंट्स होते हैं ये आपके सीआरयू आपके पोर्टफोलियो सेक्शन में सीआरयू पर्सनल अकाउंट में आपको दिखाई पड़ते हैं, ठीक है। अब लॉकअप ओपनिंग की बात करते हैं, उन पॉइंट्स की जो हमें बोनस में मिले थे, बोनस सीआरयू पॉइंट्स की। देखिए दोस्तों, आपको पता है कि यहां पर हमारे जो हम लोगों को सीआरयू अर्न करने की दो तरीके हैं यहां पर। एक तरीका, हम सेल्फ के लिए एजुकेशन इंफॉर्मेशन पैकेजेस परचेज करते हैं जिसमें हमें फाइनेंशियल एजुकेशन मिलती है, उसके साथ हमें मुफ्त में कंपनी क्रिप्टो यूनिट्स देती है, सीआरयूज देती है, ठीक है, टोकन्स देती है। वो सीआरयू 350 दिन के बाद आपके ओपन होने शुरू हो जाते हैं। लेकिन हमारे साथ एक और एडवांटेज इस प्रोग्राम में कंपनी ने दिया हुआ है कि अगर हम यही प्रोग्राम रेफरल प्रोग्राम के तहत, ठीक है, अगर ये प्रोग्राम को हम किसी को रेफर करते हैं तो हमें इंसेंटिव तो मिलता ही है यूनिट्स के फॉर्म में, साथ में हमें सीआरयू टोकन्स भी मिलते हैं। तो अब यहां पर इस स्क्रीन के ऊपर जो बात हो रही है ये उन टोकन्स की बात हो रही है जो हमें रेफरल कमीशन के रूप में मिले हैं, रेफरल के रूप में मिले हैं। तो यहां पर लिखा हुआ है, मैं पढ़ देता हूं आपके लिए, लॉकअप ओपनिंग ऑफ बोनस पॉइंट्स फॉर टोकन्स इन 540 डेज, यानी लगभग 1.5 साल बाद, 1.5 ईयर्स, 18 मंथ, ठीक है। रिसीव्ड एज एमपी रेमुनरेशन आफ्टर परचेजिंग, रिसीव्ड एज मार्केटिंग प्लान रेमुनरेशन आफ्टर परचेजिंग एजुकेशन इंफॉर्मेशन पैकेजेस विच इंक्लूड बोनस पॉइंट फॉर सीआरई टोकन्स। तो जिन लोगों को भी जो सीआरयूज मिल रहे हैं, रेफरल में सीआरयू मिले थे, ठीक है, उनकी जो लॉकअप ओपनिंग है वो 540 डेज में जाके हो रही है, लगभग 1.5 साल में, लगभग 18 महीने में, ठीक है। और ये जो सीआरयूज मिले हैं ये उन्हें मार्केटिंग प्लान के तहत मिले थे जब उन्होंने अपनी टीम में इसको रेफर किया था, इस इन एजुकेशन इंफॉर्मेशन पैकेजेस को रेफर किया था, ठीक है। अब लॉकअप ओपनिंग के रूल्स पे हम बात कर लेते हैं। शुरू के ये जो लॉकअप ओपन होगा 1% पर मंथ होगा पहले प्रथम 6 महीने तक, यानी जो लोग मार्च में आए थे उनको 1%, जिन्होंने मार्च में पैकेज लिए थे और उसके बाद उन्होंने नहीं किया कुछ भी, तो उनका 1% मार्च में ओपन हो जाएगा, 1% अप्रैल में, 1% जून में, मई में, 1% जून में, 1% जुलाई में, 1% अगस्त में, 6 महीने तक 1%। लेकिन सितंबर से 1.5% महीना उनका सीआरयू अनलॉक होगा, ओपन होगा,
सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी तक 1.5% पर मंथ उनका अनलॉक होगा, ओपन होगा। तो मार्च अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त तक 6 महीने, सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी फरवरी तक 1.5%, और मार्च अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त तक 2%, और इसी क्रम में बढ़ता जाएगा। आपके सामने स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, यानी हर 6 महीने में इसकी समीक्षा होगी और हर 6 महीने में इसकी जो लॉकअप की जो परसेंटेज है कंपनी इसको बढ़ाती जाएगी, और इसी क्रम में 25 से 30 महीने में 5% महीने का लॉकअप ओपनिंग होगा, और 100% लॉकअप आपका जो ओपन हो जाएगा वो अगले 35 महीने में हो जाएगा। जो मार्च में आया है जिसने ईआईपी इंफॉर्मेशन पैकेज एजुकेशन इंफॉर्मेशन पैकेज लिया था, साथ में सीआरयू फ्री मिले थे, उनकी 100% लॉकअप ओपनिंग मार्च से 35 मंथ्स आगे तक हो जाएगी। जो अप्रैल में आया है उसकी जो लॉकअप ओपनिंग है उसके 35 मंथ्स तक आगे हो जाएगी, जो मई में आया है उससे 35 मंथ्स आगे तक हो जाएगी। इसी तरह से ये क्रम चलता रहेगा। आई होप ये यहां तक का जो जितना भी पॉइंट है सब क्लियर है, और अगर सबको क्लियर है तो प्लीज +1 का साइन देंगे। अगर किसी को भी यहां तक कोई प्रॉब्लम है तो मुझसे सवाल पूछ सकता है। थैंक यू। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। इसी के साथ स्टेकिंग फॉर होल्डर्स ऑफ अनब्लॉक सीआरयू। दोस्तों अब ये स्टेकिंग क्या है, जिन लोगों के भी अनलॉक सीआरयू ओपन होते रहेंगे, जिन लोगों के भी लॉक सीआरयू अनलॉक होते रहेंगे और ओपन होते रहेंगे, उन लोगों के साथ उन लोगों के पास कंपनी ने एक अपॉर्चुनिटी दी है कि वो अनलॉक सीआरयू कंपनी को देकर कंपनी के डेपो अकाउंट में उसको ट्रांसफर कर सकते हैं, रख सकते हैं, सेफ वॉलेट में रख सकते हैं, ठीक है, और कंपनी उनको इंटरेस्ट के रूप में अनलॉक सीआरयू देगी ऑन अ मंथली बेसिस इस चार्ट के अनुसार। फॉर एग्जांपल अगर किसी व्यक्ति ने मार्च 2019 में 1000 यूनिट्स का एजुकेशन इंफॉर्मेशन पैकेज को परचेज किया था मार्च 2019 में, तो ठीक 350 दिन के बाद उनका अनलॉकिंग होनी शुरू हो जाएगी। तो मार्च में 4 लाख सीआरयू मिलते थे, 1% 4000 सीआरयू हुआ, और अगर वो 4000 सीआरयू, उसके पास दो ऑप्शन है कि वो इंटरनल एक्सचेंज पे जाके किसी को भी वो जो सीआरयू है उनको यूनिट्स में एक्सचेंज कर सकता है, दूसरा ऑप्शन है कि वो अपने अनलॉक सीआरयू को स्टेकिंग अकाउंट में, जो कंपनी अभी मेरे ख्याल से आज आंद्रे हावर्तव सर का प्रोग्राम है जिसमें ये चीज कंपनी खुलासा करेगी, आंद्रे हावर्तव सर खुद अपने श्रीमुख से बताएंगे कि किस तरीके से स्टेकिंग अकाउंट में अनलॉक सीआरयू को ट्रांसफर किया जाएगा और रखा जाएगा। तो उसमें आप अपने अनलॉक सीआरयू रख देंगे और आपको मंथली क्वार्टरली हाफ ईयरली, ठीक है, ईयरली, ठीक है, एंड इसी तरह से 18 मंथ्स में और इसी तरह से 24 मंथ्स में आपको कंपनी अनलॉक सीआरयू इंटरेस्ट के रूप में देगी, ठीक है। तो अगर हम बात करें किसी ने 4 लाख सीआरयू लिए थे आज से 1 साल पहले, तो उसके अनलॉक सीआरयू हुए 4000, 1% उसका अनलॉक हुआ, और वो अगर स्टेकिंग में डाल देता है तो उसको ठीक एक महीने बाद 4000 का 1% हुआ 40 सीआरयू उसको मिल जाएंगे। लेकिन अगर वो व्यक्ति 3 महीने के लिए उन सीआरयू को स्टेकिंग में रख देता है, 3 मंथ्स के लिए सीआरयू को रख देता है, तो उसको 1.2% का इंटरेस्ट मिलेगा, और वो इंटरेस्ट यूनिट के फॉर्म में नहीं होगा, वो इंटरेस्ट अनलॉक सीआरयू के फॉर्म में होगा, ठीक है, और वो कितना होगा 1.2%। यानी अगर किसी ने 4000 यूनिट्स का पैकेज लिया था तो उसका 1.2% कितना हुआ, 1.2% कितना हुआ,
1.2% over 4. Just a minute. मुझे स्क्रीन पे कोई लिख के बताएगा 4000 into 1.2% 48, right? तो 48 CRU उसको पहले मंथ मिलेंगे, 48 दूसरे मंथ और 48 तीसरे मंथ, ऐसा ही है दोस्तों? कोई मुझे बताएगा कि उसको कितना CRU मिलेगा 3 महीने बाद अगर वो स्टेकिंग में रखता है? किसी को भी जानकारी हो? किसी को भी जानकारी हो कि अगर कोई भी व्यक्ति स्टेकिंग ओपन होने के बाद अपने CRUs को 3 मंथ के लिए रखता है, तो उसको अगर उसके पास 4 लाख CRU का पैकेज था और उसका 1.2% वो 3 महीने के लिए स्टेकिंग में डाल देता, उसको कितना CRU मिलेगा? कुछ लोगों ने लिखा है 48, कुछ लोगों ने 164, कुछ लिखा है 144. तो अगर हम बात करें, अब दोस्तों यहां पर आपको समझने की बात है. वेरी गुड, काफी सारे रिप्लाईज आए हैं और मैं सही रिप्लाई मैं कैलकुलेट करके आपको बताता हूं. बिल्कुल ठीक है, कुछ लोगों के सवाल. अब इसको देखिए, ऐसे कैलकुलेशन करना थोड़ा टिपिकल है. मैं आपको अभी एक एक्सेल शीट के अनुसार मैं आपको इसको दिखाता हूँ, ठीक है? अब यहाँ पर नीचे वाली लाइन पहले हम पढ़ते हैं. जो भी CRU पॉइंट्स आएंगे हमारे पास, वो यूनिट्स में नहीं आएंगे, वो अनलॉक CRU के बदले में अनलॉक CRU ही मिलेगा. जो भी एक्रूवल होगा वो मंथली होगा, लेकिन हमें मिलेगा नहीं, वो उसमें एड ऑन होता रहेगा, ठीक है? और जो भी अनलॉक CRU पॉइंट्स होंगे जो अवॉर्ड किए जाएंगे, ठीक है, उनको आप फर्दर इंटरनल एक्सचेंज पे एक्सचेंज कर सकते हैं, ठीक है? आगे बढ़ते हैं. अब नाउ ये कैलकुलेशन आपके सामने जो स्क्रीन पे दिखाई दे रही है, ये कैलकुलेशन डेपो अकाउंट की है और इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद भावना गुप्ता मैम का कि उन्होंने ये कैलकुलेशन की शीट सबके लिए बना के दी, जिससे कि सबको एक ही नज़र में बहुत आराम से इसको आप अंडरस्टैंड कर सकते हैं. मैं आपको इसमें बताता हूँ कि इसको कैसे आप कैलकुलेशन इसका होगा. इस पे कैलकुलेशन लिए गई है, अगर कोई भी व्यक्ति उसके 50,000 CRU उसके पास हैं, चाहे उसके खुद के अनलॉक हैं, चाहे उसने इंटरनल एक्सचेंज से अनलॉक CRU परचेज किए हैं, ये दोनों केस हो सकते हैं. देखिए दोस्तों, जिन लोगों के अनलॉक CRU होते जा रहे हैं और वो मार्केट में अभी एक्सचेंज करना नहीं चाह रहे हैं, उसको यूनिट्स में कन्वर्ट नहीं करना चाह रहे हैं, तो कंपनी उन लोगों को ऑप्शन दे रही है कि वो अपने CRU कंपनी के साथ डेपो अकाउंट में, कंपनी के साथ स्टेकिंग में रख दें और उसके बदले कंपनी उन्हें इंटरेस्ट के रूप में CRU देगी, वो भी कंपाउंडिंग इफेक्ट के साथ. अब यही चीज फर्क है. जैसे कि नॉर्मली लोग कहेंगे कि 1.2% 3 मंथ के लिए अगर दिया जाएगा तो 48 पहले मंथ, अगर किसी ने 1000 यूनिट का पैकेज ले रखा है तो 48 पहले मंथ, 48 दूसरे मंथ और 48 तीसरे मंथ, इतना CRU मिलना चाहिए. लेकिन दोस्तों यहां पर है पावर ऑफ कंपाउंडिंग, जो एंड्रे सर हमेशा अपने प्रोग्राम्स में बात करते हैं, जिसकी अपने एजुकेशन सेशन में बात करते हैं कि कंपाउंडिंग यहां पर हो रही है. और वो कंपाउंडिंग कैसे है कि अगर किसी व्यक्ति ने, यहाँ पर एग्जाम्पल दिया है, 50,000 CRU किसी के पास है, एग्जाम्पल अनब्लॉक CRU है, और उसके लिए 1 महीने के लिए इफ वी कीप ऑन स्टेकिंग फॉर 1 मंथ, वी विल गेट 1% रिवॉर्ड CRU पॉइंट पर मंथ. यानी अगर किसी ने अपने 50,000 CRU को 1 महीने के लिए स्टेकिंग में डेपो अकाउंट में कंपनी के पास रखा, तो देखिए पहले उस पर बात करते हैं. पहले महीने 50,000 CRU किसी ने रखे तो उसको 1% का रिवॉर्ड मिलेगा,
ठीक है, और अर्न सीआरयू पॉइंट कितने रहेंगे 500, और फाइनल सीआरयू पॉइंट कितने हो जाएंगे 50,500. तो टोटल अर्न सीआरयू पॉइंट इन वन मंथ कितना रहेगा 500. इसी तरह इफ यू कीप ऑन स्टेकिंग फॉर 3 मंथ वी विल गेट 1.2 रिवॉर्ड सीआरयू पॉइंट पर मंथ. अगर कोई 3 महीने के लिए रखता है तो उसको 1.2 मिलते हैं. तो उसी 50,000 के एग्जाम्पल को लेते हैं, 50,000 सीआरयू को रखा गया 1.2%, कितना हुआ 12×5=60, 600 सीआरयू, और फाइनल सीआरयू पॉइंट्स कितने हो गए 50,000 + 600, 50,600. अब दूसरे महीने जो 1.2 उसको मिलेगा वो 50,600 पे मिलेगा, ना कि 50,000 पे. तो 50,600 का 1.2, 607.20 सीआरयू पॉइंट्स, कितना हुआ 51,207.20. इसी तरह तीसरा एग्जाम्पल ने तीसरी बार 51,207.2 सीआरयू का 1.2%, 614.49, 51,821 सीआरयू उसको मिला टोटल. तो 3 महीने में उसका जो अर्न सीआरयू हुआ वो हुआ 1,821, ना कि जो नॉर्मली जो कैलकुलेशन होती है वो कितनी आती 51,800. और यहां पर आइए 51,821. तो ये 21 जो सीआरयू अनलॉग आपको ज्यादा मिल रहे हैं यही आपकी अर्निंग है. और ये अर्निंग अगर आप सीआरयू को लॉन्ग टर्म के लिए, यानी अगर बड़े टाइम के लिए इसको क्वारंटीन कर देते हैं, यानी जैसे हम आजकल की लैंग्वेज में बोल ही रहे हैं, अगर हम इसको लंबे समय के लिए कंपनी को डिपो अकाउंट में रख देते हैं तो कंपनी इस पर जो हमें रिटर्न में जो सीआरयू देगी वो कंपाउंडिंग इफेक्ट के साथ देगी. ठीक है, आगे चलते हैं. अगर हम 6 मंथ के लिए रखते हैं तो दोस्तों आपने देखा था 1.5% है, ये देखिए 6 मंथ के लिए अगर कोई रखता है तो 1.5% मिलेगा उसको. और उसका कैलकुलेशन ये 50,000 सीआरयू 1.5% पे रखा जाएगा तो 750 मिलेंगे. अगली बार 50,750 पे 1.5% मिलेगा तो 761 हो जाएगा. ये इसमें ऐड हो जाएगा 51,511.25 पे 1.5% इतना हो जाएगा. और इसी तरीके से अगर कैलकुलेशन 6 मंथ्स में आएगी तो 4,672 सीआरयू आएगी. इसी तरह से अगर आप 1.8% के हिसाब से करते हैं 12 महीने के लिए तो ये कैलकुलेशन आएगी. ठीक है, और 18 महीने के लिए करते हैं तो ये कैलकुलेशन आएगी, और 24 महीने के लिए करते हैं तो लगभग ये कैलकुलेशन आएगी. और ये बहुत ज्यादा है. अब देखिए कंपाउंडिंग का कितना बड़ा बेनिफिट है कि आपको जो एक्सचेंज सीआरयू मिल रहे हैं, अगर 24 महीने के लिए आपने डेपो अकाउंट में कंपनी के पास रख दिया तो आपको आपको जो टोटल अर्न सीआरयू हुए 50,000 सीआरयू के, आपके 90,436 सीआरयू आपके 24 महीने में हो जाएंगे. आई होप आपको ये पॉइंट पूरी तरह क्लियर हुआ होगा. अगर आप लोगों को ये पॉइंट पूरी तरह क्लियर हुआ है तो प्लीज +1 दबाइए, और अगर नहीं समझ में आया तो मुझे बताइए, हम लोग इसको दोबारा से समझते हैं. राजेंद्र चौहान जी ने बहुत अच्छा एग्जाम्पल बना के यहाँ दिया है. मंथली, फर्स्ट मंथ, सेकेंड मंथ, थर्ड मंथ, क्वांटिटी इतना, अर्न सीआरयू इतना, बिल्कुल यही कैलकुलेशन भी उन्होंने बना के दिए. बिल्कुल मेरे ख्याल से सभी लोगों ने +1 दिया है. आई थिंक 100% लोगों को ये पॉइंट क्लियर हो रहा है. ठीक है, आगे बढ़ते हैं. ठीक है, अब इंटरनल एक्सचेंज जो हमारा शुरू हुआ था ये 9 मार्च 2020 को 12 बजे मॉस्को टाइम के अनुसार, यानी भारतीय समय अनुसार 2:30 बजे शुरू हुआ था. और एक्सचेंज के जो रूल्स हैं वो कुछ इस प्रकार हैं कि जो एप्लीकेशन सबमिट और एक्सेप्ट होगी वो एक वेरीफाइड अकाउंट के थ्रू ही होगी. जो भी वेरीफाइड अकाउंट है, यानी अगर नॉन रजिस्टर्ड अकाउंट है तो उसमें आपको, आप जो है एक्सचेंज सीआरयू, आप इंटरनल एक्सचेंज पे सीआरयू को एक्सचेंज नहीं कर सकते. अगर आपके पास अनलॉक्ड है तो भी आपके अकाउंट को वेरीफाई 100% कराना पड़ेगा. भारत में 3 माध्यम है वेरीफाई कराने के. आप अपने पासपोर्ट से करा सकते हैं, आप अपने आधार कार्ड से करा सकते हैं, और आप अपने ड्राइविंग लाइसेंस से करा सकते हैं, कंप्यूटराइज ड्राइविंग लाइसेंस प्लास्टिक कार्ड में जो बन के आता है उससे. 3 तरह से आप वेरीफाई करा सकते हैं. ठीक है, एक्सचेंज रूल्स, आपको अगर एक्सचेंज यूनिट से सीआरयू या सीआरयू से यूनिट को एक्सचेंज करना है तो आपके मेन वॉलेट और बोनस वॉलेट में सफिशियंट अमाउंट होना चाहिए. या अगर आपको यूनिट से सीआरयू पॉइंट्स को परचेज करना है मार्केट से तो आपके पास सफिशियंट अमाउंट मेन वॉलेट और बोनस वॉलेट में होना चाहिए. इसी तरह अगर आपके पास
CRU यूनिट्स हैं और उनको आपको यूनिट्स में एक्सचेंज करना है, तो आपके पास सफिशियंट नंबर ऑफ अनलॉक CRU होने चाहिए, ठीक है। ये दूसरे पॉइंट हुआ। और तीसरा पॉइंट है कि कंपनी हर हफ्ते जो मिनिमम जो बेंचमार्क है उसको बढ़ाती जाती है, कंपनी हर हफ्ते जो मिनिमम बेंचमार्क है उसको बढ़ाती जाती है, हर हफ्ते जो इसका रेट है, जो मिनिमम रेट है वो बढ़ता जा रहा है, ठीक है। और इसको आप लास्ट लाइन में समझ सकते हैं, 15% प्लस या माइनस ये हो सकता है हर हफ्ते जो आपको मिलेगा, ठीक है। और हर सैटरडे को आंद्रे सर जो है वो समरी वेबिनार करते हैं और समरी वेबिनार में सारी चीजें बताते हैं। जैसे कि आज सैटरडे है, आज 4 अप्रैल है, आंद्रे सर का वेबिनार है लगभग 2:30 बजे, ठीक है। मैं आपको जानकारी देता हूँ, अभी मैं स्क्रीन पे भी आपको उसका स्लाइड बताऊंगा और वेबिनार का लिंक मैं बता दूंगा, आप उसमें अपना उसमें एंटर कर सकते हैं, ठीक है। तो हर सैटरडे को संडे को इसका जो ब्रैकेट है, मिनिमम ब्रैकेट है, उसको बढ़ा दिया जाता है कंपनी की तरफ से और वो अनाउंस होता है कि इस बार कितना रहेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तो इंटरनल एक्सचेंज में एक मिनट, ओके, वोटर आईडी से भी हो जाता है, वेरी गुड रविंदर जी बोल रहे हैं, बिल्कुल ठीक है, मैं भूल गया था, ठीक है। तो अब इंटरनल एक्सचेंज में आपको करना कैसे है, देखिए, आप इंटरनल एक्सचेंज में जाएंगे, सीआरयू एक्सचेंज में जाएंगे, वहां पर आपको विंडो आएगा, ऑल ऑफर्स, माय रिक्वेस्ट, माय एक्सचेंजेस, ठीक है। उसके बाद आपको इंटरनल एक्सचेंज में करना कैसे है, आपको पब्लिश अ सीआरयू एक्सचेंज एप्लीकेशन पे क्लिक करना होगा और इस तरह की विंडो आपके पास आ जाएगी, ठीक है। तो आपके पास अगर आपको आपके पास अगर यूनिट्स हैं और आपको सीआरयू में उसको एक्सचेंज करना है तो आपके पास यूनिट्स होना मेन वॉलेट में या बोनस वॉलेट में होना बहुत जरूरी है, उसके बिना आप नहीं कर सकते, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप कैश ले लेंगे और कैश अपने किसी फ्रेंड को दे देंगे और उनसे एक्सचेंज वाले सीआरयू ले लेंगे, ठीक है, ये आपको बहुत ध्यान से समझना है, ठीक है। अब ये आपके सामने जो स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है ये प्रारूप रहेगा और इस प्रारूप को ये प्रारूप को आप देख सकते हैं, ये प्रारूप आपके सामने है। यहाँ पर एक्सचेंज का अमाउंट डालेंगे, यूनिट्स का नंबर ऑफ यूनिट्स डालेंगे और यहाँ पर आपको वो बता देगा कि इस हफ्ते का प्राइस ब्रैकेट क्या है और आप इसको इस तरीके से कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, मैं आपको लाइव एग्जांपल अभी स्क्रीन पर दिखाऊंगा, ठीक है। और ये इस तरीके से जब आप इसको कर देते हैं तो आपके पास एक नीचे मतलब आपकी एप्लीकेशन इस तरीके से स्क्रीन पे आपको दिखाई देने लगती है, मैं आपको अभी दिखा देता हूं। तो पहले इसको आगे बढ़ने से पहले हम क्या करते हैं, आपको एक लाइव डेमोन्स्ट्रेशन दिखा देते हैं कि ये कैसे होना है। एक जी फ्रेंड्स, तो हम बात करते हैं, यहाँ पर ये हमारे पास अकाउंट है, जस्ट अ मिनट, इसका पासवर्ड
सॉरी फ्रेंड्स, सॉरी फॉर द इंटरप्शन। तो दोस्तों, ये जैसे हमारे पास एक अकाउंट है, इस अकाउंट में अगर आपको सीआरयू एक्सचेंज करना है तो आप गो टू द बुलेटिन बोर्ड पे आप जाते हैं और देखिए यहाँ पर ये आपके पास ये एक्सचेंज लिख के आ रहा है। जस्ट अ मिनट, शेयरिंग फ्रेंड्स, स्क्रीन शेयरिंग क्या आपके सामने नहीं आ रही है? अगर स्क्रीन शेयरिंग आ रही है तो प्लीज जरा मुझे चैट में 1 लिख के दीजिए। ओके, नहीं आ रही है। ओके ओके, जस्ट अ मिनट, जस्ट अ मोमेंट। अभी क्या मुझे बताएंगे, अभी आ रही है? प्लस 1 दीजिए, सभी लोग प्लस 1 दीजिए। ओके, यस, प्लस 1। ओके राइट। तो फ्रेंड्स, ये एक अकाउंट है मिस्टर अमरनाथ, और इनका इनके अकाउंट में अगर हमें सीआरयू को एक्सचेंज करना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, ये इनका डैशबोर्ड है और डैशबोर्ड पे आप जाएंगे, यहां पर देखिए प्रोफाइल के नीचे, और यहां पर आपको सजेस्ट योर प्रोजेक्ट, माई पोर्टफोलियो, सर्टिफिकेट, सीआरयू एक्सचेंज, करंट स्टेज, और यहां पर आना है गो टू बुलेटिन बोर्ड। यहां पर हम गए, ये आ गया। अब हम सीआरयू एक्सचेंज वाले ऑप्शन पे आ जाएंगे, ये हमारा इंटरनल एक्सचेंज है। यहाँ पे ऑल ऑफर्स दिखाई देते हैं, ऑल ऑफर्स यानी अब आप देखेंगे लेटेस्ट एक्सचेंजेस में 3 मिनट एगो, 3 मिनट्स एगो, 1 आवर एगो, 2 आवर एगो, ये ट्रांजेक्शन हुए हैं, ये एक्सचेंजेस हुए हैं, मुकम्मल हुए हैं, पूरे हुए हैं। ठीक है, माई रिक्वेस्ट की बात करें तो ये माई रिक्वेस्ट यहाँ पर लगी हुई है, नो रिजल्ट फाउंड, क्योंकि हमने कोई रिक्वेस्ट नहीं लगा रखी है। माई एक्सचेंजेस की बात करें तो अभी तक ये हमने इस अकाउंट से 78 सीआरयू पॉइंट्स को 0.13 हमने 78 सीआरयूज को 0.13 यूनिट्स में एक्सचेंज किया है, और ये इसका स्टेटस कंप्लीटेड दिखाई दे रहा है। लेकिन उसके बाद 78 का एक और प्रोग्राम एक और था जिसको कैंसिल कर दिया गया था, इसी तरह कैंसिल एक चौथे नंबर पर देखिए 8 सीआरयूज को किया गया था, वो कंप्लीट हो गया। इसी तरह 125 सीआरयू को कैंसिल कर दिया गया था और 8 सीआरयू को कंप्लीट कर दिया गया था। ये डेट और टाइम के साथ ये सब दिखाई दे रहा है, ये जो भी टाइम आता है ये मॉस्को टाइम के अकॉर्डिंग हमारे पास आता है, उससे 2.5 घंटा बाद हम इंडियन टाइम को समझ सकते हैं। ठीक है, इसी तरह ये नेक्स्ट पेज पे अगर हम बात करते हैं तो नेक्स्ट पेज पे भी 8 सीआरयू को कंप्लीट कर दिया, फिर 200 सीआरयू का लगाया था एंड में, उसको भी कैंसिल कर दिया था। इस तरीके से यहाँ पर सारी आपको एक्सचेंज पे चीजें दिखाई देती हैं। अब हम चलते हैं पब्लिश एन एप्लीकेशन फॉर द एक्सचेंज ऑफ सीआरयू। तो फ्रेंड्स, हम बात करते हैं यहाँ पर हमारे पास, हमें एक्सचेंज में हमारे पास देखिए अवेलेबल यूनिट्स कितना है। यहाँ पर हमारे पास अवेलेबल यूनिट्स है, देखिए आपको दिखाई पड़ रहा होगा अवेलेबल 93.61 यूनिट्स अवेलेबल है। ठीक है, तो हमें इसमें से मान लीजिए हम सिर्फ 10 यूनिट का ट्रांजेक्शन करना चाहते हैं तो ये 10 यूनिट्स हमें यहाँ पर लिखना पड़ेगा एक्सचेंज में, 10 यूनिट। अब हम जैसे ही 10 यूनिट लिखते हैं, यहां पर सिस्टम हमें ऑटोमेटिकली गाइड कर देता है उस वीक के ब्रैकेट के अनुसार। अगर यही हम ट्रांजेक्शन एक हफ्ते पहले करते तो यहां पर कुछ और फिगर्स आते, अभी जो फिगर आ रहे हैं $10 में 58 सीआरयू, 10 यूनिट्स में 58 सीआरयू से लेके 74 सीआरयू तक आप एक्सचेंज कर सकते हैं, यानी आप 10 यूनिट से आप कितना एक्सचेंज कर सकते हैं, 58 टू 74 सीआरयू पॉइंट्स ही एक्सचेंज कर सकते हैं, इससे ज्यादा ना तो 58 से नीचे आपको मिलेगा और ना ही 74 से ऊपर आपको मिलेगा। ठीक है, जस्ट अ मिनट। कुछ लोग मिल रहे हैं नो साउंड, नो वॉइस, नो स्क्रीन शेयरिंग।
क्या मुझे बताएंगे क्या ये ऐसी प्रॉब्लम सभी को आ रही है? कुछ लोगों ने लिखा है राजेंद्र चौहान जी ओप्पो F1 प्रभावती देवी, आप लोगों ने लिखा है नो साउंड नो वॉइस नो स्क्रीन शेयरिंग, आ रहा है सब। विष्णु कुमार मिश्रा जी भी कह रहे हैं आ रहा है, राजेंद्र पवार जी कह रहे हैं नो नहीं, क्या प्रॉब्लम कहाँ है? देवा जी कह रहे हैं आ रहा है, वॉइस कमिंग क्लियरली, यस सर, ऑल आर वर्किंग फाइन। अच्छा, कुछ लोग अभी भी लिख रहे हैं तो मुझे मैं दोबारा से इसको स्टॉप शेयर करके दोबारा से मैं शेयर करता हूं। ओके, अभी जरा मुझे लिख के बताएंगे, मैंने रीशेयर किया है अभी, जिन लोग वही लोग बताएं जिन लोगों को नहीं आ रहा था, जो लोग को नहीं आ रहा था वही लोग बताएं, जिन लोगों ने मना किया था, जो लोग मना कर रहे थे कि उनके ना तो साउंड आ रही है ना स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, वही लोग बताएं प्लीज मुझे। देखिए दोस्तों, जिन लोगों का नेट खत्म हो गया उनको उनको तो प्रॉब्लम आनी ही है, इसलिए बताया जाता है कि नेट जिस दिन वेबिनार हो उस दिन नेट अपना बचा के रखिए। और दूसरा, इसीलिए हम लोगों ने शाम को जो 8 बजे या 6 बजे ना प्रोग्राम करके दोपहर 12:30 बजे प्रोग्राम जो है स्टार्ट किया है, क्योंकि मॉर्निंग में जब आप उठते हैं, आजकल सभी लोग लेट नाइट ही सो रहे हैं, लेट नाइट ही उठते हैं तो 8-9 बज जाते हैं, उसके बाद मोबाइल देखने का इतना समय नहीं मिलता, और आपके पास अगर जियो का कनेक्शन है या एयरटेल आइडिया का कनेक्शन है तो आपके पास सफिशियंट डेटा उस दिन के लिए रहता है। तो ये हमारी लोग हम लोगों ने इसको बहुत प्लान तरीके से हमने इसको 12:30 बजे रखा है, ठीक है। आई थिंक अभी सभी को आवाज आ रही है, ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम बात कर रहे थे, फिर से हम एक बार यहाँ से दिखा देते हैं, ये देखिए अब गो टू द बुलेटिन बोर्ड जाएंगे, और जैसे हम यहाँ पर एंटर हुए थे गो टू द बुलेटिन बोर्ड गए और CRU एक्सचेंज पे आ गए, और यहाँ पर ऑल ऑफर्स माई रिक्वेस्ट माई एक्सचेंज को हम डिस्कस कर चुके हैं। हम अगर हमें CRU को एक्सचेंज करना है यूनिट्स में या यूनिट्स को एक्सचेंज में, तो हमें पब्लिश एन एप्लीकेशन फॉर द एक्सचेंज ऑफ CRU हरे वाले बॉक्स पे जाना है, ग्रीन बॉक्स पे जाना है, उस पर क्लिक करना है और हम एक्सचेंज में पहुंच जाते हैं। और यहाँ पर कंपनी हमें मौका दे रही है, एक्सचेंज के ये जो बॉक्स दिया है इसके अंदर आपको लिखना पड़ेगा आपके पास अभी टोटल इनके पास यूनिट्स कितनी हैं। इनके पास यूनिट्स हैं मेन वॉलेट में 0 और बोनस अकाउंट में 93.61 यूनिट इनके पास है। तो देखिए वही चीज यहाँ पर दिख रही है, अवेलेबल 93.61 यूनिट। तो अगर इनको मान लीजिए 10 यूनिट ही खरीदने हैं, तो 10 यूनिट को अगर ये यहाँ पर लिखते हैं, तो 10 यूनिट को जैसी लिखते हैं तो यहाँ पर सिस्टम सॉफ्टवेयर ऑटोमेटिकली कैलकुलेट करके दे देता है कि 10 यूनिट के बदले इन्हें 58 CRU मिलेंगे, ठीक है। तो अगर हम यूनिट को आज की जो अगर हम यूनिट की प्राइस मान के चले, आज की जो यूनिट की प्राइस, वैसे तो देखिए जब आप अभी हमारा HDFC अकाउंट तो चल नहीं रहा है, अभी आप डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड से परचेस कर पाते हैं, तो अगर हम डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड की परचेस प्राइस देखें आज की, तो एक मिनट मैं बता देता हूं आपको, USD to INR का जो प्राइस है आज का रेट है 76.42 इंडियन रुपी, 76 रुपए इंडियन रुपी, प्लस इसमें जो चार्जेस लगेंगे बैंक के चार्जेस लगेंगे, ये मिला के 78-79 आ जाएगा। हम 80 की कैलकुलेशन लेके चलते हैं राउंड फिगर में, क्योंकि दोस्तों आज का जो प्राइस है ना डॉलर का वो है 76.42। और ये कैसे लोग कैलकुलेट करेंगे, क्योंकि बहुत लोग मेरे को फोन करते हैं, मेरी टीम के भी और भी टीम से मुझे फोन आते हैं कि हम लोगों को डॉलर का प्राइस पता नहीं लग पाता। तो मैं आपको इसके बारे में एक छोटा सा एक इलस्ट्रेशन देता हूं कि आपको कैसे निकालना है डॉलर का प्राइस अभी क्या चल रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप गूगल पर जाके देख सकते हैं, 1 USD to INR, ये देखिए 76.42 इंडियन रुपी आ रहा है, ठीक है। और दोस्तों जब हमारा HDFC अकाउंट होता था भारत में, तब हमें बहुत सस्ता मिलता था HDFC अकाउंट में, उससे हमें ये फायदा होता था कि आप इंडियन बैंक अकाउंट में नेफ्ट IMPS या RTGS करके कंपनी से यूनिट्स परचेज कर सकते थे, कंपनी से एजुकेशन इन्फॉर्मेशन पैकेज परचेज कर सकते थे। अब चूंकि भारत बैंक अकाउंट में प्रॉब्लम ये आ गई थी कि लोग अज्ञानता के कारण, लोग मना करने के बावजूद भी उसके अंदर कैश डिपॉजिट कर रहे थे, और कंपनी ने रेड मार्किंग से हाईलाइट करके कंपनी ने लिखा हुआ था कि आपको कैश डिपॉजिट नहीं करना है, उसके बाद भी लोग कैश डिपॉजिट कर रहे थे, जिसकी वजह से टेम्पोरेली अकाउंट को सस्पेंड किया गया है। अभी भी आप अपने जो है डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड से आप अगर परचेस करेंगे तो आपको 76.42 प्लस कुछ और रुपए
आपको लगा के आप यूनिट्स को परचेज कर सकते हैं कंपनी से। तो आपको कोई भी अगर सीआरयू परचेज करने हैं तो आप कैश में परचेज नहीं कर सकते, आपको आपके पास सफिशियंट अमाउंट ऑफ यूनिट्स होना चाहिए। और यूनिट्स आपको या तो आप अपने किसी फ्रेंड से लेंगे, उनसे कैश में चेंज कर सकते हैं, आपके ऊपर है, या फिर आप कंपनी से लेंगे, ठीक है। और कंपनी से यूनिट लेने का डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, वीजा और मास्टर कार्ड होना चाहिए। साथ में आप बिटकॉइन, इथेरियम, लाइटकॉइन, बिटकॉइन कैश, जो क्रिप्टो करेंसीज है, चार ऑप्शन है, उनमें भी आप जाके कर सकते हैं, ठीक है। तो ये मैंने आपको एक लिस्टेशन दिया, ठीक है। अभी तक यहां से जो भी बताया गया क्लियर है, जो भी बताया गया क्लियर है, क्लियर है तो प्लस वन दीजिएगा प्लीज। राइट, ओके, नो। ओप्पो एफ वन जी कह रहे हैं नो। ओप्पो जी क्या प्रॉब्लम आ रही है, क्या क्या चीज समझ नहीं आई, जरा मुझे बताइए। क्योंकि अगर एक भी चीज नहीं आ रही है समझ में तो फिर हम आगे बढ़ना बेकार है। अगर समझ में नहीं आएगी तो आपका ये पॉइंट मिस ही हो जाएगा हमेशा के लिए। मुझे बताइए प्लीज, लिख के स्क्रीन पे, चैट पे लिख के बताइए क्या चीज समझ नहीं आई। खैर नहीं बता रहे हैं, आगे बढ़ते हैं, बाद में इनका क्वेश्चन बाद में ले लेंगे, ठीक है। तो अगर अब हम यहां पर आ जाते हैं, अब हमारे पास वॉलेट में इस समय 93.61 यूनिट है। सपोज वॉलेट में यूनिट ही नहीं होते और आपको सीआरयू परचेज करने हैं, तो आप सोचे कि मेरे हाथ में कैश पड़ा हुआ है और मैं किसी भी यूजर से या मार्केट से उसको कैश देकर मैं यूनिट परचेज कर लूं, नहीं कर सकते। आपके पास यूनिट होने जरूरी है, और वो यूनिट आप कहां से परचेज करेंगे, आप वीजा मास्टर कार्ड से, डेबिट और क्रेडिट कार्ड से आप यूनिट परचेज कर सकते हैं, ठीक है। पहले एचडीएफसी अकाउंट से कर सकते थे, लेकिन फिलहाल एचडीएफसी अकाउंट को टेम्पररी सस्पेंड किया गया कंपनी की तरफ से, तो अभी आप इसको कर सकते हैं। तो आप सपोज 10 यूनिट्स का ट्रांजेक्शन करना चाहते हैं, तो आपके अवेलेबल यूनिट्स कितना आ रहा है, 93.61 यूनिट्स। तो आपने 10 यूनिट यहां पर डाला, 10 यूनिट की ट्रांजेक्शन करनी है, इस 10 यूनिट में आपको 58 टू 74 सीआरयू पॉइंट्स मिलेंगे, ठीक है, 58 टू 74 सीआरयू पॉइंट्स। अब दोस्तों यहां पर मैं आपको बहुत बारीक मतलब डिफरेंस बताना चाहूंगा, अगर कोई 10 यूनिट का सीआरयू एक्सचेंज करना चाहता है तो उसको 10 यूनिट के बदले 58 सीआरयू कम से कम मिलेंगे, इससे नीचे जो है नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो कंपनी ने मिनिमम अमाउंट तय कर दिया है, अगर कंपनी ऐसा तय नहीं करती तो लोग क्या करते, लोग अपना अपना सीआरयू किसी भी कीमत पे कैश कराने के लिए कम से कम अमाउंट में भेजते, मतलब एक्सचेंज करना का प्रयास करते, जिससे कभी भी सीआरयू का रेट बन नहीं पाता। तो 10 यूनिट को अगर आप इसको करते हैं तो आपको 58 सीआरयू आएगा। दोस्तों यहां पर ध्यान दीजिएगा, अगर आप ये 10 की जगह 100 कर देते हैं तो कितना आना चाहिए दोस्तों, जरा मुझे बताएंगे आप लोग चैट में लिख के। अगर कोई 10 की जगह 100 यूनिट का सीआरयू परचेस करना चाहता है इंटरनल एक्सचेंज से, तो मुझे लिख के बताएंगे कि कितना सीआरयू लिख के आना चाहिए बुलेटिन बोर्ड पे, यहां पर कितना आना चाहिए। अगर 10 यूनिट में 58 है तो 100 यूनिट में कितना आना चाहिए, 580। बिल्कुल मनीष चौधरी जी ने कहा 580, बिल्कुल ऑब्वियस बात है, 10 में 58 है तो 540 आना चाहिए, ठीक है। लेकिन कितना आएगा ये हम देखते हैं, अगर हम 100 यूनिट की बात करते हैं, बिल्कुल 100 यूनिट की बात करते हैं तो मिनिमम आता है 580 टू 740। और अगर हम 1000 यूनिट की बात करते हैं तो 5797, ठीक है। तो ये सिस्टम ऑटोमेटिकली सिस्टम जनरेट करके देता है हमें अमाउंट, ठीक है। तो अब हम यहां पर इस समय, क्योंकि हमारे पास ज्यादा यूनिट्स नहीं है, हम 10 यूनिट्स का ट्रांजेक्शन करके देखते हैं, हमें 58 आ रहा है। हम अब देखिए दोस्तों, अब यहां पर आपको डिसीजन लेना है कि आप 58 लेना चाहते हैं, 74 लेना चाहते हैं। तो जाहिर बात है लोग ज्यादा से ज्यादा सीआरयू चाहेंगे, तो हम इसको 74 डालते हैं, ठीक है। अब आपके पास दो ऑप्शन है, आप मार्केट से लेना चाहते हैं या यूजर से लेना चाहते हैं, ठीक है। आप मार्केट से लेना चाहते हैं या यूजर से लेना चाहते हैं, तो आपको यहां पर मार्केट से भी सिलेक्ट कर सकते हैं, यूजर से भी कर सकते हैं। लेकिन मार्केट में जो है, अगर वो बिड आपकी होगी, एक्यूरेट बिड होगी, तभी आपको मिलेगी, नहीं होगी तो आपकी बिड पेंडिंग में पड़ी रहेगी। इसलिए हम ज्यादातर यूजर्स पे जा रहे हैं। यूजर्स पे जाने के लिए आप अपने, जैसे आपको परचेस करना है तो आप अपनी किसी भी परिचित व्यक्ति से या किसी भी परिचित फ्रेंड से आप इसको कर सकते हैं। अब आपको रिसीवर लॉगिन लिखना है, यहां पर रिसीवर लॉगिन लिखना है। अब रिसीवर लॉगिन में मैं डाल देता हूं ये आईडी,
ये मैंने डाल दिया, ठीक है। और अब देखिए, ये रिसीवर लॉगिन में जब ये डाला तो वो पूछ रहा है सोर्स ऑफ फंड, कहां से आपको फंड लेना है, मेन वॉलेट से या बोनस वॉलेट से। और यहां पर देखिए मेन वॉलेट में कुछ भी नहीं है, बोनस वॉलेट में 93 यूनिट्स है, तो हमें 10.25 10 यूनिट्स हमें परचेस करना है, 0.25 इसका एक्सचेंज का कमीशन है, ठीक है। तो अब आप यहां पर 10.25 यहां पर एंटर कर देंगे, ठीक है। और यहां पर दिखा रहा है कि बैलेंस आपके पास 93 यूनिट है, लेकिन अगर आप यहां पर करते 10.25 तो यहां पर बैलेंस जीरो दिखाता, तो ये ट्रांजेक्शन होता ही नहीं। इसलिए आपको ट्रांजेक्शन कहां से करना पड़ेगा, बोनस वॉलेट से, क्योंकि अमाउंट जो यहां पर जो यूनिट्स अवेलेबल है वो बोनस वॉलेट में अवेलेबल है 93.61। तो 10 यूनिट्स आप यहां लिखेंगे, टोटल बैलेंस है आपके पास 93.61, और इसकी कंप्लीशन की डेट डाल देंगे, सपोज 5 तारीख तक हो जाए, ऐसा कर देंगे। आपने ऑलरेडी जो है मिस्टर अमरनाथ हैं, इन्होंने ये जो मधु गुप्ता जी हैं, इनसे ऑलरेडी बात कर रखी है कि भाई मुझे ट्रांजेक्शन करना है, ये दो यूजर्स के बीच की बात हो रही है, ठीक है। जैसे ही आप करते हैं, अब यहां पर सबसे नीचे देखिए एक मैसेज आया हुआ है, यू आर पब्लिशिंग एन एप्लीकेशन फॉर द एक्सचेंज ऑफ 10 यूनिट, 10 यूनिट की आप एप्लीकेशन लगा रहे हैं और उसके बदले आपको 74 सीआरयू पॉइंट्स मिल रहा है, कमीशन कितना गया 0.25, तो एक सीआरयू पॉइंट आपको 0.014 यूनिट का एक पड़ता है। यानी ये तब पड़ रहा है जब आप इस हफ्ते मैक्सिमम सीआरयू ले रहे हैं, मिनिमम है 58 और मैक्सिमम है 74, आप मैक्सिमम ले रहे हैं तो 0.14 का पड़ रहा है ये, ठीक है। अब आप इसको कर देंगे पब्लिश द एप्लीकेशन, ठीक। अब ये एप्लीकेशन पब्लिश हो गई है, और ये एप्लीकेशन पब्लिश होने के बाद माई रिक्वेस्ट में ऑटोमेटिकली पहुंच जाती है, और यहां पर देखिए लिख के आ रहा है 4 अप्रैल 2020 को मॉस्को टाइम 11:23 पर हमने यूनिट सीआरयू को एक्सचेंज करना है, ठीक है। 74 सीआरयू पॉइंट्स हमें मिलेंगे और 10 यूनिट में जाएंगी, तो एक सीआरयू पॉइंट 0.014 का है। हम चाहें तो यहां पर इस एप्लीकेशन को डिलीट भी कर सकते हैं एनी टाइम, ठीक है, तो इसे डिलीट भी कर सकते हैं। और अब अगर हम देखेंगे जाकर, अब हम एक्सचेंज पे जा, माई एक्सचेंज पे जाके देखेंगे तो अभी नहीं दिखाएगा, जब ये ट्रांजेक्शन पूरी कंप्लीट हो जाएगी तब जाकर माई एक्सचेंज में भी ये दिखाएगा, ठीक है। तो माई रिक्वेस्ट हमारी यही है कि हमने ये हमने ट्रांजेक्शन डाला है, अब हमें, अब ये ट्रांजेक्शन अमरनाथ जी ने एग्जीक्यूट की है, तो इसे जो मधु गुप्ता जी जो है वो इसको कंप्लीट करेंगी इस ट्रांजेक्शन को। वो कैसे करेंगे, मैं उनकी ट्रांजेक्शन आपको यहां दिखाता हूं। ये मधु गुप्ता जी का अकाउंट है, ठीक है, और इनके पास कितना है ऑलरेडी, ठीक है, अमरनाथ जी ने मांगा, अब इनके पास ऑलरेडी पोर्टफोलियो में अनब्लॉक सीआरयू होना चाहिए, अनब्लॉक सीआरयू 130 अनब्लॉक सीआरयू इनके पास ऑलरेडी है। ये देखिए, ये आपके सामने पोर्टफोलियो आ गया। अब दोस्तों यहां बहुत ध्यान देने की जरूरत है कि ये चीज जरूरी होनी चाहिए, ये चीज बहुत जरूरी है कि अगर आपके पास यूनिट्स है, सेलर जो एक्सचेंजर है उसके पास यूनिट्स होनी चाहिए, और जिसको यूनिट एक्सचेंज करने हैं सीआरयू में उसके पास सफिशियंट नंबर ऑफ अनब्लॉक सीआरयू होनी चाहिए। ये दोनों कंडीशन होना, फुलफिल होना बहुत जरूरी है, ठीक है। तो अब आपके पास मधु गुप्ता जी जो है इनके पास 130 अनब्लॉक सीआरयू पड़े हुए हैं, ठीक है। तो अगर अब हम ओहो 132 स्क्रीन नहीं आ रहा है, ओके सॉरी, मैं जस्ट अ मिनट, मैं दोबारा से स्क्रीन को शेयर करता हूं। दोस्तों मुझे थोड़ा सा चैट में लिख के बताइए कहां से जो है स्क्रीन गायब हो गया था, ताकि मैं आप लोगों को वहां से बताऊं दोबारा से कहां से गायब हो गया था स्क्रीन। मधु जी का स्क्रीन नहीं आ रहा, 132 बजे बोला था आ गया है, नहीं आ तो गया है, तो ओके जब से मैंने लिया था। तो हमने क्या करा था, ये अकाउंट था हमारा, ये अकाउंट था हमारा, एक मिनट, ये अकाउंट था मिस्टर अमरनाथ जी का, यहां तक आपने देखा था, और ये इनका जो ट्रांजेक्शन का लगा हुआ है ये यहां पर आपने देखा था, और ये अकाउंट है मधु गुप्ता जी का, क्योंकि हाँ
अभी क्लियर है सब लोगों को? यहां से क्लियर आ रहा है, दिखाई दे रहा है? अगर सबको दिखाई दे रहा है तो प्लीज उसके बाद बताइए। सबको दिखाई दे रहा है? ओके राइट। तो ये देखिए, तो ये मधु गुप्ता जी के पास हम अब रिक्वेस्ट देखेंगे, इनके पास रिक्वेस्ट आई होगी। हम यहां जाएंगे इनके डैशबोर्ड से, गो टू द बुलेटिन बोर्ड, यहां पर जाएंगे, यानी इनका जो एक्सचेंज वाला पोर्शन है वहां जाएंगे। और ये देखिए, ऑल ऑफर्स माय रिक्वेस्ट माय एक्सचेंजेस पे ये एक मैसेज बन के आया हुआ है, वन ये लिख के आया हुआ है। हम माय एक्सचेंज पे जाके क्लिक करेंगे, माय एक्सचेंज पे जाके क्लिक करेंगे तो ये देखिए सबसे ऊपर जो है वो दिखाई देगा। इसमें 4 अप्रैल 2020 को 11 बजे मॉस्को टाइम, यानी अब से ढाई घंटे बाद लगा लीजिए, लगभग डेढ़ बजे जो है एक एप्लीकेशन रिसीव हुई है ने, कहां से, कितने सीआरयू की, 74 सीआरयू पॉइंट्स को परचेज करने की 10 यूनिट में। एक सीआरयू पॉइंट कितने का हो गया, 0.014 का रेट पड़ गया एक सीआरयू का, ठीक है। अब इनके पास ऑप्शन आ रहा है एक्सचेंज या रिफ्यूज, तो एक्सचेंज पे हम क्लिक करेंगे तो ये एक्सचेंज हो जाएगा। आर यू श्योर यू वांट टू एक्सेप्ट द एप्लीकेशन? ओके, ये हो गया, ठीक है। और जैसे ये हुआ, अब देखिए यहां लिखकर आ रहा है सबसे ऊपर, इन द प्रोसेस ऑफ एक्सचेंज। हम इस पेज को रीलोड कर रहे हैं, और रीलोड करके अगर हम देखेंगे तो इन द प्रोसेस ऑफ एक्सचेंज लिखकर आ रहा है। अब हम जाएंगे मधु गुप्ता जी के, अमरनाथ जी के अकाउंट पे, अमरनाथ गुप्ता जी के अकाउंट पे जाएंगे। अब अगर हम ये देखेंगे तो इनके पोर्टफोलियो में 74 जो अपने सीआरयूज हैं ये आ गए होंगे। ये देखिए 11:05 पे मॉस्को टाइम के अनुसार, यानी अब से ढाई घंटे बाद, 11 भारत के समय अनुसार, 1:35, ढाई घंटा आ गए हम लोग, सीआरयू पॉइंट्स की ट्रांजैक्शन हुई, 74 सीआरयू एक्सचेंज दिखाई दे रहा है यहां पर। ये देखिए, बहुत ध्यान से देखिएगा इस चीज को, एक्सचेंज दिखाई दे रहा है, ये एक्सचेंज वाले 74 सीआरयू इनके पास आ गए, ठीक है, ठीक है। और अगर हम मधु गुप्ता जी के अकाउंट में जाके देखेंगे, मधु गुप्ता जी के अकाउंट में जाके देखेंगे तो हमें, अगर हम मधु गुप्ता जी के जाके अकाउंट में देखेंगे तो इनके पोर्टफोलियो में जाके अगर हम देखते हैं तो कितना है, 74 इनके पोर्टफोलियो में से माइनस दिखा रहा है। ये देखिए 74 माइनस दिखा रहा है, कहां चले गए, एक्सचेंज में, ठीक है। ठीक है दोस्तों, तो इनके पास से 74 सीआरयू चले गए। और इनके अगर हम वॉलेट में जाके देखेंगे, ये देखिए हमने वॉलेट में जाके देखा तो वॉलेट में जाके हम देखेंगे इनके पास 10 यूनिट प्लस हो गए, ठीक है, 10 यूनिट प्लस हो गए हैं 11:05 मॉस्को टाइम के अनुसार। उसी टाइम पे इनके पास यूनिट्स आ गए 10 यूनिट, और अमरनाथ जी के पास सीआरयू चले गए। अगर अमरनाथ जी का हम अकाउंट देखें, ये अमरनाथ जी का अकाउंट है, और अमरनाथ जी का अकाउंट है वो ये है। अगर हम यहां पे देखेंगे तो इनके पोर्टफोलियो में, ये देखिए हमने दिखाया था 74 सीआरयू एक्सचेंज किया है। तो ये इस तरीके से हमारी पूरी ट्रांजैक्शन चलती है। तो हाँ, अभी मुझे ये बताइए चैट सेक्शन पे लिख के, अगर आपको ये पूरी तरह समझ में आया तो, जिसको पूरी 100% समझ में आया तो 100% लिखिए, जिसको कहीं भी कंफ्यूजन है वो उसी हिसाब से परसेंटेज कम करते हुए बताइए। वेरी गुड, सभी को क्लियर हुआ तो बिलीव मी दोस्तों, मुझे भी बहुत अच्छा लगता है अगर सभी को 100%, 99% हुआ है दयानंद जी को। दयानंद जी कहां प्रॉब्लम आ रही है मुझे स्क्रीन पे लिख के बताइए। 80% संजीव चौरसिया जी को। देखिए अगर हम यहीं पे सॉल्यूशन नहीं देंगे ना तो आगे प्रॉब्लम हो जाएगा।
डॉक्टर विशाल तिवारी सर लेट हो गया सर, आपको इसका रिकॉर्डेड वेबिनार मिल जाएगा हम लोगों ने राइट टाइम। मैं आपको एक और बताना चाहता हूँ, हम लोग कल से बिल्कुल वेट नहीं करेंगे, हम लोग जो पहले म्यूजिक प्ले करते हैं ठीक है, हम लोग पहले प्ले कर देंगे और राइट टाइम ठीक 12:31 पे हम लोग प्रोग्राम शुरू कर देंगे, हम लोग बिल्कुल वेट नहीं करेंगे। क्योंकि होता क्या है, वेट करते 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 अगले 10-15 मिनट तक हमें वेट करना पड़ता है और लोग की जो मैक्सिमम जनसंख्या जो 150+ आती है वो 10-15 मिनट 20 मिनट बाद आनी शुरू होती है ठीक है। तो अभी भी जैसे कमलेश कुमार जी को, कमलेश देवांगन जी को 80% समझ में आया, रियलमी प्रो को 10% समझ में आया है, अकबर अली जी को 101% आया है, सुग्रीव लूना वीवो 17-26 को 80% समझ में आया, मुश्ताक जी को 95% समझ में आया है, राधेश्याम जी को 90% आया, बाकी सब लोगों को 100% आया, कमलेश कुमार जी को 80% आया है, संजीव कुमार जी को 80% आया है ठीक है। तो अब मैं फ्रेंड्स, हाँ यहाँ पर एक सवाल आया मुकेश शर्मा जी का, सीआरयू तो सीआरयू टू यूनिट नहीं होता, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं मुकेश जी, शुरू में कंपनी ने ऑप्शन दिया था सीआरयू टू यूनिट होने का, लेकिन अभी वो ऑप्शन विड्रॉ कर लिया है, क्यों कर लिया है इसके और इसके बारे में आज और जानकारी मिल जाएगी आंध्रे सर से। और ये क्यों किया है, क्योंकि अभी बेचने वाले ज्यादा लोग हैं, अभी बेचने वाले ज्यादा लोग हैं, आने वाले टाइम में लोग जो हैं, अब जब हर आदमी बेचने के लिए लगा देगा तो उससे कोई फायदा नहीं है क्योंकि अभी इतने बायर नहीं है ठीक है। क्योंकि देखिए जिन लोगों ने मार्च 2019 में पैकेजेस खरीदे थे उनके 1% पैकेजेस अनलॉक हो रहे हैं, उनके 1% सीआरयू अनब्लॉक हो रहे हैं, अनलॉक हो रहे हैं, और काफी सारे हजारों की तादाद में 100 यूनिट 250 यूनिट 350 यूनिट 500 यूनिट 1000 यूनिट 2500 यूनिट 5300 यूनिट और 8000 यूनिट के पैकेज बिके थे हजारों की तादाद में ठीक है। तो इतने पैकेज उन सबका 1% क्लियर हो गया और सभी लोग बेचना चाहते हैं क्योंकि अब तक यहां से इस कंपनी से अगर किसी ने कुछ अर्न किया है तो वो सिर्फ रेफरल कमीशन अर्न किया है ठीक है, वो सिर्फ रेफरल कमीशन अर्न किया है। अभी तक किसी ने यहां से जो है एक्सचेंज सीआरयू का स्वाद नहीं चखा है। तो अभी क्या है ना, अभी क्या है, एक सेकंड में होल्ड कीजिएगा सब लोग। तो अभी तक मैक्सिमम लोगों ने जो एक्सचेंज सीआरयू है उनका स्वाद नहीं चखा है ठीक है ना, तो इसीलिए ज्यादा से ज्यादा लोग बेचना चाह रहे हैं। और अभी एक्सचेंज सीआरयू को कैसे परचेज किया जाए, बहुत लोगों जो पुराने लोग हैं उन्होंने तो अपने एक्सचेंज यानी अपने सीआरयू को एक्सचेंज यूनिट्स में करने की एप्लीकेशन डाली हुई है, और जो नए लोग हैं उन्हें पता ही नहीं है, जैसे आप लोग हैं आज आप लोग सीख रहे हैं, काफी सारे लोग इसमें सीख रहे हैं, तो आप लोग अभी नए लोगों को पता ही नहीं है कि ऐसे कैसे करा जाएगा, वो लोग परचेज करना चाहते हैं सीआरयू लेकिन उनको आता नहीं है प्रोसीजर। तो सभी लोग इंतजार कर रहे थे ठीक है ना, तो इसीलिए अभी लोगों को अभी सेलिंग प्रेशर ज्यादा था, इसीलिए कंपनी ने क्या करा, अब कोई भी आदमी अपनी मर्जी से यूनिट सीआरयू यानी सीआरयू पॉइंट्स को यूनिट्स में तब्दील करने की एप्लीकेशन नहीं डाल सकता, अभी कंपनी ने टेम्पररी उसे हटा रखा है, यानी अगर कोई परचेज करने की एप्लीकेशन डाल सकता है, सेल करने की कोई नहीं डाल सकता। अब परचेज करने के लिए भी कंपनी ने यूजर टू यूजर ज्यादा लोग जो है इसको ट्रांजेक्शन कर रहे हैं ठीक है। कुछ लोगों ने हैंड रेस किया हुआ है, इनसे बारे में हम लोग अभी आराम से बात करेंगे ठीक है। तो ज़्यादातर लोगों को अगर क्लियर नहीं हुआ है तो मैं आपको इस प्रोग्राम के बाद, मैंने कल अपना YouTube का लिंक दिया था आपको, YouTube चैनल का लिंक दिया था, उस YouTube चैनल को सब्सक्राइब करके आप उनके आज का जो वीडियो है अगले 4-5 घंटे में अपलोड होकर आपको मिल जाएगा ठीक है। आप को मैं YouTube चैनल अपना मैं आपको लिंक दे देता हूं उसका, जस्ट अ मिनट।
जी फ्रेंड्स, तो ये मेरा यूट्यूब का चैनल का लिंक मैं आपको दे रहा हूँ स्क्रीन पे, इसको जो लोग सब्सक्राइब करना चाहें इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। और आज के वेबिनार का रिकॉर्डेड सेशन जो है ये आपको अब से 4 से 5 घंटे में यूट्यूब चैनल पे अपलोड हो जाएगा। आप उस पूरे वीडियो को जो आपके काम का हिस्सा है, जो आपको समझ में आता है, पूरा वेबिनार सुनने की जरूरत नहीं है, जो उसको आप फॉरवर्ड कर करके जो आपको जहां भी चीज प्रॉब्लम हो रही है, जहां भी चीज समझ में नहीं आई है, ठीक है, उसको आप फॉरवर्ड कर करके देख सकते हैं। ठीक है, चलिए, तो ये हो गया, आगे हम अपने जो है अपने प्रेजेंटेशन की तरफ बढ़ते हैं। तो ये मैंने आपको लाइव प्रेजेंटेशन दिखाया दोस्तों। अब लाइव प्रेजेंटेशन के पास जो है अब आपको ध्यान रखना है थिंग्स टू कंसीडर ड्यूरिंग एन एक्सचेंज। एक्सचेंज के समय आपको क्या पॉइंट्स को कंसीडर करना है। सबसे पहला पॉइंट, अकाउंट वेरिफिकेशन बहुत जरूरी है। अगर आपका अकाउंट वेरीफाइड नहीं है तो आप इंटरनल एक्सचेंज पे जाकर ट्रांजेक्शन्स नहीं कर सकते, यानी एक्सचेंज नहीं कर सकते, यूनिट टू सीआरयू या सीआरयू टू यूनिट नहीं कर सकते। दूसरा पॉइंट, यू कैनॉट सी योर एप्लीकेशन ऑन द बुलेटिन बोर्ड, दे आर अवेलेबल ओनली इन द माई रिक्वेस्ट सेक्शन। ठीक है, आपको बुलेटिन बोर्ड पे कहीं भी एप्लीकेशन नहीं दिखेगी, माई रिक्वेस्ट सेक्शन पे जाना पड़ेगा तभी आपको अपनी एप्लीकेशन दिखेगी। आप पब्लिक और प्राइवेट एप्लीकेशन स्पेसिफिक यूजर के लिए लिख सकते हो। अनब्लॉक्ड सीआरयू जो है वही एक्सचेंज में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अब कोई व्यक्ति आज सब्सक्राइब होता है और वो कहता है कि मैंने कंपनी के थ्रू रेफरल प्रोग्राम के थ्रू सीआरयू किसी ने लिए और वो चाहता है कि मैं आज ही उसको एक्सचेंज करना चाहूं, नहीं हो सकता। यू हैव टू वेट टिल 350 डेज, 11.5 महीने, 350 डेज में उसको रुकना ही पड़ेगा, तभी उसका 1% सीआरयू अनब्लॉक होगा। ठीक है, दूसरा तरीका यह है कि अगर किसी को ट्रेडिंग में इंटरनल एक्सचेंज पे पार्टिसिपेट करना है तो कोई भी यूजर मार्केट से या यूजर टू यूजर जाके एक्सचेंज सीआरयू, अनब्लॉक सीआरयू को यूनिट्स के बदले एक्सचेंज करके अपने वॉलेट में ले सकता है। और फिर जब कंपनी हर हफ्ते रेट का जो ब्रैकेट बढ़ाएगी उसमें जाकर दोबारा एक्सचेंज कर सकता है प्रॉफिट के रूप में। ठीक है, तो अनब्लॉक सीआरयू पॉइंट्स यही एक्सचेंज में पार्टिसिपेट करेंगे, ब्लॉक सीआरयू नहीं होंगे। और आखिरी पॉइंट, एट दिस स्टेज द एक्सचेंज इज अवेलेबल टू ऑल द पार्टिसिपेंट प्रोग्राम इन द फ्यूचर द एक्सचेंज विल बी अवेलेबल टू द मेंबर ऑफ वीआईपी सीआरयू क्लब और प्राइवेट इन्वेस्टर। देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। खैर, ये वीआईपी सीआरयू क्लब का पार्ट था और वीआईपी सीआरयू क्लब पे बहुत मेरे पास रिक्वेस्ट आई थी कि वीआईपी, कल भी आप लोगों ने, ज्यादातर लोगों ने वीआईपी सीआरयू क्लब पे चर्चा करने के लिए आप लोगों ने डिमांड की थी। चैटिंग सेक्शन में मैंने पूछा था कि किस टॉपिक पे वेबिनार चाहते हैं, तो वीआईपी सीआरयू क्लब पे वेबिनार की रिक्वेस्ट ज्यादा आई थी। तो मैंने इसलिए नहीं किया था क्योंकि वीआईपी सीआरयू क्लब में आज और क्लैरिटी आनी है। 2:30 बजे आंद्रे सर का समरी वेबिनार है, वीकली वेबिनार है, ठीक है, और ये 8 लैंग्वेजेस में होगा। ठीक है, जर्मन, इटालियन, स्पेनिश, फ्रेंच, वियतनामी, रशियन, इंग्लिश, 7 लैंग्वेजेस में होगा। ठीक है, हम लोग इंग्लिश समझते हैं तो इंग्लिश लैंग्वेज में ही हम लोग जो है इसको सुनेंगे। अलग अलग रूम्स भी दिए हुए हैं, जो इंग्लिश वाले इंग्लिश रूम में, जर्मन वाले जर्मन रूम में जा सकते हैं, जूम रूम में, स्पेनिश वाले स्पेनिश रूम में, तो हम लोग इंग्लिश रूम में जाके इसको सुन सकते हैं। वहां भी आपको उसका लिंक भी दे दूंगा इंग्लिश रूम का। और जिन लोगों को, जिन दोस्तों को, जिन भाइयों को समझ में नहीं आएगा इंग्लिश में, थोड़ा प्रॉब्लम है, तो हम लोग प्रयास करेंगे कल की डेट में जो आंद्रे सर ने आज बताया उसको कल की डेट में हिंदी में इसका रूपांतरण करके सारे नोट्स बना के आपके सामने इसका प्रस्तुतिकरण करने का प्रयास करेंगे। ठीक है, तो वीआईपी सीआरयू क्लब में जो लोग आएंगे, वीआईपी सीआरयू क्लब में जो लोग होंगे, यहाँ पर एक मैसेज है, यहाँ पर 5वां पॉइंट देखिए, जो वीआई आने वाले समय में, अभी तो सबके लिए ओपन है, जो वीआईपी नॉन वीआईपी, क्योंकि अभी वीआईपी क्लब लागू नहीं हुआ, आने वाले टाइम में जो लोग वीआईपी क्लब में होंगे वही लोग इंटरनल एक्सचेंज में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अब दोस्तों, कुछ लोग को लग रहा होगा कि यार ये तो कंपनी ने, ये तो भाई हमें समझ में नहीं आया डिसीजन, तो ये तो सबके लिए ओपन क्यों नहीं करा है? क्योंकि देखिए दोस्तों, जो लोग कंपनी के साथ लॉयल है, जो लोग कंपनी के साथ लॉयल्टी प्रोग्राम में, मतलब लॉयल है कंपनी के साथ, और कंपनी को एक, कंपनी ने एक मिनिमम एक फीस रखी है, वो रैंक के अकॉर्डिंग रहेगी। मैं आपको एक एग्जांपल बता देता हूँ, एक्चुअल फिगर्स कल के वेबिनार में ज्यादा अच्छी तरह से पता लगेंगी। जो पार्टनर और एजेंट होगा उसको 10 यूनिट्स,
जो कंसल्टेंट होगा 20 यूनिट्स, मैनेजर होगा 30 यूनिट्स, लीड मैनेजर होगा 40 यूनिट्स, टॉप मैनेजर होगा 50 यूनिट्स, वाइस प्रेसिडेंट के लिए 70 यूनिट्स और वाइस प्रेसिडेंट के लिए 100 यूनिट्स, इतना उनको देना है। अगर वो इतना देंगे तभी इंटरनल एक्सचेंज में पार्टिसिपेट कर पाएंगे, ठीक है। तो आपको लगभग इतनी यूनिट देंगे तभी आप वीआईपी सीआरयू क्लब के मेंबर बनेंगे, और वीआईपी सीआरयू क्लब के मेंबरशिप में और भी बहुत फायदे थे, कुछ फायदे मैं आपको भी बता दे रहा हूँ। फायदा नंबर एक, इंटरनल एक्सचेंज में जा पाएंगे। फायदा नंबर दो जो है, आपको जो कंपनी के आने वाले टाइम में एजुकेशन पैकेजेस हैं, जैसे आने वाले टाइम में कंपनी और अच्छे अच्छे पैकेजेस लेके आने वाली है, जैसे ट्रेडिंग, शेयर ट्रेडिंग कैसे होती है, शेयर मार्केट में ट्रेडिंग कैसे होती है, फॉरेक्स ट्रेडिंग कैसे होती है, क्रिप्टो करेंसी की ट्रेडिंग कैसे होती है, आने वाले टाइम में हमारा अपना एक्सचेंज आएगा उस पर आप ट्रेडिंग कैसे करेंगे, ये सारी चीजें आपको डेली वेबिनार्स के थ्रू, जैसे एमएलसीए मैराथन पैकेज के जो सब्सक्राइबर्स हैं वो डेली यहाँ से कंपनी से कुछ ना कुछ नॉलेज गेन कर रहे हैं, नॉलेज सीख रहे हैं, घर बैठ के सीख रहे हैं। इसी तरह से आने वाले टाइम में कंपनी इसी तरह के ट्रेनिंग प्रोग्राम्स को लागू करेगी, और वो प्रोग्राम्स वीआईपी सीआरयू क्लब के लिए कम कॉस्ट के होंगे और जो आम व्यक्ति होगा उसके लिए ज्यादा कॉस्टली होंगे, ये फर्क पड़ेगा। साथ में वीआईपी सीआरयू क्लब वाला ही इंटरनल एक्सचेंज में जा पाएगा, ठीक है, नॉर्मल व्यक्ति नहीं जा पाएगा जो लोग वीआईपी सीआरयू क्लब को सब्सक्राइब करेंगे। और तीसरी महत्वपूर्ण चीज, जो लोग वीआईपी सीआरयू क्लब को सब्सक्राइब नहीं करेंगे उनके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो इंटरनल एक्सचेंज में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते, लेकिन वो लोग एक्सटर्नल एक्सचेंज जब आ जाएगा तब वो लोग पार्टिसिपेट कर पाएंगे, यानी उनके जो सीआरयू उसकी जो वैल्यू है, जो एसेट वैल्यूएशन है, जो हमारी सीआरयू की जो वैल्यू ग्रोथ हो रही है वो तो रेगुलर होती रहेगी, और उनको लॉयल्टी बोनस और डिविडेंड भी उनके उनको जो है मिलता रहेगा, लॉयल्टी बोनस और बोनस प्रॉफिट सॉरी भी उनको रेगुलर मिलता रहेगा, तो प्रॉब्लम कुछ भी नहीं है। तो कंपनी ने कैटेगराइज करने वाली है जो लोग एक्टिवली काम कर रहे हैं। देखिए कंपनी को ये जो डिफ्रेंशिएशन है ये तो करना ही पड़ेगा। कुछ लोग कंपनी के साथ लॉयल होके काम कर रहे हैं, यानी कंपनी के प्रोग्राम को रेफर कर रहे हैं। दोस्तों जब तक ये प्रोग्राम आगे रेफर नहीं होगा, जब तक सीआरयू नहीं बिकेंगे, जब तक एजुकेशन इन्फॉर्मेशन पैकेजेस कंपनी के पास से नहीं जाएंगे, कंपनी के पास कैसे फंड आएगा? और जब तक कंपनी के पास फंड नहीं आएगा, कंपनी जो है नए नए वेंचर्स में फंड कैसे लगाएगी, नए नए प्रोजेक्ट्स को कैसे लगाएगी, कैसे जो है हम लोग आने वाले टाइम में, जैसे बोला जाता है कि कंपनी आने वाले टाइम में गूगल, अमेज़न, फेसबुक, माइक्रोसॉफ्ट को पीछे छोड़ेगी आने वाले 4 से 5 साल में, अगर कंपनी के पास फंड जनरेट होकर नहीं आएगा तो कैसे होगा? तो जो लोगों ने वन टाइम पैकेज परचेस करके डोरमेंट हो गए हैं, नहीं काम कर रहे हैं, नहीं रेफर प्रोग्राम को आगे बढ़ा रहे हैं, उनके लिए कुछ रूल्स डिफरेंट रहेंगे, और जो लोग बढ़ा रहे हैं उनके लिए रूल्स, हालांकि नुकसान किसी को नहीं है। जो लोग रेगुलर ट्रेड करना चाहते हैं, जैसे सपोज वीआईपी सीआरयू क्लब के मेंबर को मौका रहेगा, वीआईपी सीआरयू क्लब के लोगों को मौका रहेगा ट्रेडिंग में पार्टिसिपेट करने का। तो आप अगर ट्रेडिंग में पार्टिसिपेट करते हैं, सपोज इमेजिन कीजिए आप लोग अगर ट्रेडिंग में पार्टिसिपेट करते हैं, तो आपने इस हफ्ते सीआरयू को किसी एक पर्टिकुलर रेट पे एक्सचेंज किया, 2 हफ्ते बाद आपने उसको फिर से एक्सचेंज करके यूनिट्स ले लिए, तो आपने 2 हफ्ते में जो प्राइस हाइक हुआ उसका बेनिफिट आपको मिला। तो और जो आदमी ऐसा नहीं कर रहा है और लॉन्ग टर्म होल्डिंग बनाता है उसको भी कोई नुकसान नहीं है, बस प्राइस सेल करना, बाय करना, सेल करना, बाय करना, सेल करना ना तो वो ढंग से सीख पाएगा, क्योंकि वो इंटरनल एक्सचेंज की एक्सेस उन्हीं लोगों को रहेगी जो वीआईपी सीआरयू क्लब में है, ना ही जो है वो प्राइस की जो कम में खरीदा, कम में लिया, ज्यादा में एक्सचेंज करा, कम में लिया, ज्यादा में एक्सचेंज किया, ना ही वो उसका बेनिफिट उसको मिलेगा, ठीक है ना। तो आने वाले टाइम में वीआईपी सीआरयू क्लब की बहुत इंपॉर्टेंस है, ठीक है, और कंपनी आने वाले टाइम में जो लोग वीआईपी सीआरयू क्लब में उन्हीं को आगे ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी देने वाली है, उनके लिए और स्पेशल चीजें आएंगी। वीआईपी सीआरयू क्लब में जो लोग होंगे उनको हर महीने कुछ ना कुछ सब्सक्रिप्शन अमाउंट देना पड़ेगा, और वो भी रेफरल में सबको ऊपर तक मिलेगा, बहुत सारी चीजें होने वाली है आने वाली। अभी जो आज का जो वेबिनार है बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट इस वेबिनार को बताया जा रहा है, ज्यादा से ज्यादा संख्या में आके लें, ये ना सोचे कि हमें अंग्रेजी नहीं आती है, हम इसको नहीं समझ पाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। कई चीजें आंखों से, कानों से सुन के नहीं समझ में आती है, कई चीजें आंखों से देख कर समझ में आती है। हम लोग जो स्क्रीन पे बात करेंगे, आंद्रे सर स्क्रीन पे शेयरिंग करेंगे, स्क्रीन पे बहुत सारी चीजें आपको देख के समझ में आएंगी, ठीक है ना। तो ये सारी चीजें हैं, तो हम लोग अभी जो आपके क्वेश्चन हैं उनको हम आगे ले लेंगे, बस हमारा प्रोग्राम आज का जो सीआरयू इंटरनल एक्सचेंज है ये खत्म होने वाला है, ठीक है। तो दोस्तों ये है आंद्रे सर का आज का प्रोग्राम, 4 अप्रैल, देखिए फेस्टिव इसका, सॉरी
festive summary of meeting with Andrei Khovratov and representative of Presidential Council. ये उन लोगों के साथ है ये. Presidential Council के लोगों के साथ Andrei Khovratov सर का जो है मीटिंग है, ठीक है. और ये देखिए नीचे पढ़िए, 4 अप्रैल 2020 को 12 बजे मॉस्को टाइम यानी भारतीय समय अनुसार 2:30 बजे, ठीक है, लगभग दो बजने वाले हैं, 1:54 हो रहा है, ठीक 2:30 बजे मॉस्को टाइम के अनुसार ये प्रोग्राम चालू हो जाएगा, ठीक है. और ये प्रोग्राम बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा जिसमें नई डेवलपमेंट्स, फ्यूचर में क्या होने वाला है, ठीक है ना, और हमारे जो पॉपुलर क्वेश्चंस हैं उनके आंसर्स जो है कंपनी देगी. जो भी अभी तक डेवलपमेंट हुआ है, इस हफ्ते का डेवलपमेंट है, वो सारी चीज बताई जाएगी, ठीक है. तो इस प्रोग्राम को ठीक है, तो अभी हम ढाई आधे घंटे बाद हम आंधे सर का वेबिनार देखेंगे. और दोस्तों कल ठीक 12:30 बजे डे 3 के लिए हम लोग फिर जमा होंगे. ठीक 12:30 बजे रैपिड जूम मीटिंग होगी, ठीक है, लगातार होगी. और हाइलाइट्स आज जो कल का हमारा मेन टॉपिक रहेगा, जो आज Andrei Khovratov सर बताएंगे, जो भी Andrei Khovratov सर आज बताएंगे अपनी समरी वेबिनार में, समरी रिपोर्ट जो भी देंगे, उसमें हम उसकी जो मेन हाइलाइट्स हैं, उसकी जो मेन हाइलाइट्स हैं, उसकी जो समरी रिपोर्ट है, वो हम हिंदी में कल की डेट में दोबारा आपके सामने लाने का प्रयास करेंगे. इसके पीछे बहुत काम करना पड़ता है दोस्तों, कई चीजें, क्योंकि जो इंग्लिश एक्सेंट होता है, जो वहां के जो ट्रांसलेटर्स हैं उनका इंग्लिश एक्सेंट थोड़ा सा टिपिकल होता है. कई बार ऑस्ट्रेलियंस होते हैं, कई बार न्यूजीलैंड के लोग होते हैं, और कई बार देखिए जो सबसे फाइन इंग्लिश है वो ब्रिटेन की इंग्लिश है, इंग्लैंड की इंग्लिश है, तो उनकी इंग्लिश समझ में आती है. जैसे सब जानते हैं मिला सज्जुको मैम, उनको सब जानते हैं, और वो चेयरपर्सन है प्रेसिडेंशियल काउंसिल की, ठीक है. तो जो उनकी इंग्लिश है वो बहुत फाइन है, जो एकदम समझ में आती है, लेकिन कुछ लोगों, कुछ जो ट्रांसलेटर्स हैं उनकी इंग्लिश इतनी क्लियर नहीं होती, तो हम लोगों को भी इंटरप्रेट करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है. लेकिन हम लोग आपके लिए फिर भी इंटरप्रेट करने का पूरा प्रयास करेंगे, और उसको अपने शब्दों में लाकर और हिंदी में कन्वर्ट करने का प्रयास करेंगे. और कल का जो हमारा टॉपिक यही रहेगा, हाइलाइट्स फ्रॉम अप्रैल 4. आज जो Andrei सर बताने वाले हैं समरी रिपोर्ट में, उसकी हाइलाइट्स, आपको जो मेन मेन पॉइंट्स है वो आपको बताया जाए. टाइम वही 12:30 बजे रहेगा, और जूम का जो है सेम लिंक रहेगा, जो लिंक कल का था, जो लिंक आज का है, वही लिंक कल का रहेगा. और लॉकडाउन तक हमारा यही जूम का लिंक रहेगा, डेली आपको यही लिंक को फॉलो करना है. और कल के लिए लास्ट में आप देखें स्क्रीन पे, बी ऑन टाइम एज वी विल स्टार्ट ऑन टाइम, बिल्कुल टाइम पे रहिएगा, क्योंकि हम लोग बिल्कुल ऑन टाइम स्टार्ट कर देंगे प्रोग्राम, ठीक है. आगे बढ़ते हैं, अब हम क्वेश्चन आंसर्स पे आ रहे हैं. हमारा आज का सेशन यही समाप्त होता है, क्वेश्चन एंड आंसर पर आ रहे हैं. हम बस मैक्सिमम 1:56 हो रहा है, 2:15 तक हम क्वेश्चन एंड आंसर लेंगे. 2:30 बजे से Andrei सर की मीटिंग शुरू हो रही है, 15 मिनट आपको ब्रेक मिल जाएगा, ठीक है. तो मुझे क्वेश्चन लिख के बताइए, मैं ऊपर जाऊंगा तो बहुत सारे क्वेश्चन हैं, मुझे अभी यहाँ फ्रेश क्वेश्चन लिख के बताइए. और मेरे पास यूनिट है लेकिन मैं सीआरयू अनब्लॉक नहीं है, क्या मैं दूसरे से अनलॉक लिया सीआरयू खरीद सकता हूँ? बिल्कुल शंकर जी, आप खरीद सकते हैं. उसका प्रोसीजर जो है मैंने आपको आज पूरा प्रोसीजर बताया है, जो आपका सवाल था उसका मैंने पूरा प्रोसीजर बताया है. आपके पास मेन वॉलेट में या बोनस वॉलेट में यूनिट्स होने चाहिए, उन यूनिट से आप कर सकते हैं, एक्सचेंज कर सकते हैं, और आप अनब्लॉक सीआरयू मार्केट से या यूजर से ले सकते हैं. अभी इस समय मार्केट का ऑप्शन ही ज्यादा लोग प्रेफर कर रहे हैं, सॉरी यूजर का ऑप्शन ही ज्यादा प्रेफर कर रहे हैं, तो आप इसको कर सकते हैं, ठीक है, ठीक है. और आपको अगर कहीं प्रॉब्लम हो रही है, आपके पास कोई भी व्यक्ति नहीं है अनब्लॉक सीआरयू के लिए, आप मेरे से कांटेक्ट कर लीजिएगा, मैं आपको यूजर टू यूजर रेट पे आपको मैं अवेलेबल करा दूंगा, यूजर टू यूजर मिनिमम रेट पे मैं अवेलेबल करा दूंगा. लेकिन प्लीज मुझे कॉल करने से पहले मुझे एक बार व्हाट्सएप कीजिएगा, अगर किसी को भी अनब्लॉक सीआरयू चाहिए तो मुझे कॉल करने से पहले एक बार व्हाट्सएप कीजिएगा, मैं तभी दूंगा. मैं अपना नंबर यहां पर चैट सेक्शन में छोड़ दे रहा हूं, जस्ट अ मिनट. तो फ्रेंड मुझे अगर किसी को भी अनब्लॉक सीआरयू परचेज, अनलॉक सीआरयू यूनिट्स के बदले एक्सचेंज करना है, तो मुझसे संपर्क कर सकता है.
ठीक है। तो अभी देखिए, ज्यादा क्वेश्चन मत दीजिए, मैं इनिशियली एक एक क्वेश्चन पढ़ रहा हूँ। मार्केट से सीआरयू ले सकते हैं, बिल्कुल ले सकते हैं, लेकिन आपको रेट वही पड़ेगा। आप यूजर से लें, मार्केट से लें, ठीक है, आपको रेट लगभग वही पड़ेगा। मार्केट से ले सकते हैं। सर क्या रेट है यूजर टू यूजर का? वही मिनिमम रेट, जैसे आपने अभी लिया ना 10 यूनिट्स में 74 सीआरयू मिनिमम रेट है, इससे नीचे आप नहीं ले सकते। अगर आप 74 टू कितना आया था, ब्रैकेट में कोई मुझे लिख के बताएगा, 74 टू 98 था शायद, यानी 90 कितना था जरा मेरे को प्लीज लिख के बताएंगे चैट में हमने जो, या मुझे एक बार जाना पड़ेगा, स्क्रीन शेयर करना पड़ेगा दोबारा से, मुझे दोबारा से स्क्रीन शेयर करना पड़ेगा मिनिमम आपको रेट दिखाने के लिए। देखिए मैं फिर से दिखा दे रहा हूं, 10 यूनिट्स का कोई लेता है तो अभी एक सवाल था कि हाँ 58 सीआरयू से नीचे मैं नहीं दे सकता। जैसे अगर कोई मेरे पास एक्सचेंज के लिए मेरे को एप्लीकेशन देता है और कोई कहता है कि साहब मैं जो हूँ 58 से भी नीचे लेना चाहता हूँ, मतलब मेरी मर्जी तो यही होगी ना, मैं सामने वाले यूजर को 10 यूनिट्स में 57 या 50 दे दूं या 40 दे दूं या 10 यूनिट उसे पकड़ा दूं, नहीं 10 सीआरयू पकड़ा दूं, नहीं मैं 58 से नीचे दे ही नहीं सकता, ठीक है। और जो सामने वाला है वो ये चाहता, वो ये चाहेगा कि वो ज्यादा से ज्यादा ले, तो वो 74 से ज्यादा ले भी नहीं सकता। इसीलिए आप जो भी डालेंगे उसमें मैक्सिमम ही डालेंगे, ठीक है। आई होप क्लियर हुआ होगा पॉइंट। तो एक मिनट, बिल्कुल है ना, तो ये आ गया, ये सवाल था, एक मिनट। सर क्या रेट है यूजर टू यूजर का? जैसे मैंने आपको बताया यही रेट पड़ेगा, 0.14 पड़ा है आज का रेट, 0.14 सेंट ये रेट पड़ा है, वो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा था। न्यू मेंबर ले सकते हैं क्या सीआरयू? बिल्कुल ले सकते हैं, न्यू मेंबर ही ले सकते हैं, ओल्ड मेंबर भी ले सकते हैं। जो न्यू मेंबर लेंगे उन्हें रेफरल प्रोग्राम के थ्रू किसी के नीचे रजिस्टर करना पड़ेगा, पहले किसी भी यूजर के नीचे रजिस्टर करना पड़ेगा और रजिस्टर करने के बाद ही आप ले सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों जहां पर आपको लेना है, ठीक है, तो आपको किसी ना किसी रेफर के थ्रू, आपके जो भी रेस्पेक्टेड यूजर्स हैं, जो रेफरल्स हैं, उन्हीं के थ्रू आप जाएं। मैं आपसे फिर कहूंगा, मैं ओपन प्लेटफॉर्म पर सभी के लिए कह रहा हूं कि आपको अगर लेना है तो आप अपने यूजर्स के थ्रू ही जाएंगे, अपने जिन लोगों ने भी आपको ये प्रोग्राम बताया है, इसमें रेफर करा है, उन्हीं के थ्रू आप लोग जाएंगे, ठीक है। बिटकॉइन से सीआरयू खरीदने हैं तो कितना परसेंट चार्जेस लगेगा? सर बिटकॉइन से अगर आप लेते हैं या किसी भी क्रिप्टो करेंसी लेंगे तो आपको 10% की छूट मिलेगी, जो शायद अभी भी कंटिन्यू है, वो आपको देखना पड़ेगा, जाकर सिस्टम में चेक करने पड़ेगा। लेकिन जो मेरे पास न्यूज है वो अभी भी 10% की आपको छूट मिल रही है, यानी आपको 900 यूनिट में 1000 यूनिट्स का बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। नहीं अब मेरे ख्याल से अभी नहीं है, आपको चेक करना पड़ेगा। सर सीआरयू से यूनिट के लिए भी उपाय कीजिए, सीआरयू से यूनिट पहले था, देखिए क्योंकि ना, देखिए सीआरयू से यूनिट के लिए अगर कोई डायरेक्ट करना चाहता है तो पहले प्रॉब्लम आ रही थी क्योंकि सेलिंग प्रेशर बहुत आ रहा था, इसलिए जो है कंपनी ने इसको मना कर दिया। व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन स्विग एंड टीएनजी? सर ये टॉपिक इंद्रजीत खरगा जी, हम टॉपिक कभी और लेंगे क्योंकि आज इस टॉपिक पे हम बात नहीं करेंगे। अनब्लॉक सीआरयू को इंटरनल एक्सचेंज में मार्केट से लेते हैं उसको डिप अकाउंट, बिल्कुल बहुत अच्छा सवाल रजनीश शर्मा जी। अनब्लॉक सीआरयू जो इंटरनल एक्सचेंज में मार्केट से लेते हैं या यूजर से लेते हैं उनको डिप अकाउंट में डाल सकते हैं, बिल्कुल डाल सकते हैं आप, एक महीने से लेके दो साल तक 24 महीने तक आप डिप अकाउंट में डाल सकते हैं। वीआईपी सीआरयू क्लब को कैसे ज्वाइन कर सकते हैं? सर आप क्या आप दिला देंगे? बिल्कुल संजीव कुमार चौरसिया जी, ये मेरे को दिलाने की कोई जरूरत नहीं है, आज का जो आंधे सर का सेशन है उसमें ये बताया जाएगा, बाकी कल वीआईपी सीआरयू क्लब के ऊपर कैसे काम होना है आंधे सर आज समरी मीटिंग में जरूर बताएंगे, मुझे पूरी उम्मीद है, और वो मीटिंग में आपको इलस्ट्रेशन के थ्रू कल के डेट में बताऊंगा, पूरा कल के डेट में आपको बताऊंगा, ठीक है ना। और माय आईडी लावण्या आईएनसी है मैं, और सीआरयू परचेज करना चाहता हूं, प्लीज रिक्वेस्ट भेजें। अच्छा तो इसमें देखिए, आप अगर अनब्लॉक सीआरयू करना चाहते हैं तो आप अपने स्पॉन्सर से आप बात कर सकते हैं। लॉक सीआरयू परचेज करना चाहते हो तो आप रेफरल प्रोग्राम के थ्रू ही खरीदेंगे जैसे अब तक खरीदते हैं, अनब्लॉक के लिए आप बात कर सकते हैं, ठीक है। ये लोगों ने रेट लिखा है 70। अच्छा पोर्टफोलियो में गिनेगा या नहीं? बिल्कुल आपके पोर्टफोलियो में गिना जाएगा, अनलॉक्ड और लॉक्ड अलग अलग दिखाई देंगे आपको। शरद चंद, इन माई पोर्टफोलियो
3 lakh CRU. When my 1500 CRU unblock, that time I stake them, after that remain CRU will get profit bonus. बिल्कुल सही चीज शरद चंद्र जी. आपके पास अगर 3 लाख CRU आपके पोर्टफोलियो में है और आपके जब भी 1500 या 3000 या 5000 जब भी जैसे जैसे हर मंथ अनलॉक होते जाएंगे 1% उनको आप स्टेकिंग वाले उसमें आप डाल सकते हो. सर मार्केट और यूजर में क्या डिफरेंस है? लगभग कोई डिफरेंस नहीं है, लगभग आपको सेम रेट पड़ेगा मार्केट या यूजर से. सर हमें दिल्ली इवेंट में मिले गिफ्ट CRU पर भविष्य उस पर डिविडेंड मिलेगा क्या? बिल्कुल, आपको अभी भी उस पर बोनस प्रॉफिट मिल रहा है. जब भी कंपनी बोनस प्रॉफिट अनाउंस करेगी तो वो परचेज CRU पे भी मिलेगा और नीचे से जो रेफरल में CRU मिल रहे हैं उन पे भी मिलेगा, जो आपको गिफ्ट में CRU मिले उन पे भी मिलेगा, जो 200 CRU कंपनी हर यूजर को फ्री दे रही थी उस पे भी मिलेगा, 150 हो गए उसके बाद उस पे मिलेगा, और अब 100 CRU फ्री मिल रहे हैं उन पे भी मिलेगा. ठीक है, अमित गुप्ता जी लिख रहे हैं सर न्यू यूजर में यूजर से यूजर CRU लेने पर इन्वाइटर को कमीशन मिलेगा? नहीं, बिल्कुल नहीं. सर न्यू यूजर में यूजर टू यूजर CRU लेने पर, देखिए अगर आप अपने एक्सचेंज CRU को किसी को ट्रांसफर करते हैं तो उसमें कहीं कोई कमीशन नहीं बटेगा, कोई भी कमीशन डिस्ट्रीब्यूट नहीं होगा, ना ही ऊपर नीचे से ऊपर तक रेफरल में जो CRU अनलॉक CRU लेने पर जो मिलता है वो कुछ भी नहीं मिलेगा. यूनिट क्या है? यूनिट यूनिट तो सर आपको पता ही होगा ना, रेडमी गो डॉलर, इसको हम यहाँ पर डॉलर बोलते हैं यूनिट. ओके सर क्या डिफरेंट है मार्केट यूजर? मैंने आपकी आपको बताया सर, आज पूरे वर्ल्ड में सभी कोरोना से प्रभावित हुआ है तो कंपनी को प्रॉब्लम नहीं होगा ना. देखिए ये कोई सवाल नहीं है, देखिए प्रभावित पूरी कंपनी है, हम तो अपने घर में बैठ के काम कर रहे हैं. आज भी जो है 250 लोग मेरे साथ प्रोग्राम में थे, अब 170 लोग हैं अभी भी. ठीक है, तो हमारा प्रोग्राम तो कहीं भी डिस्टर्ब नहीं हो रहा ना, हम तो घर बैठ के काम कर रहे हैं ना. आप लोग भी, आपके पास फोन है, अनलिमिटेड कॉलिंग नंबर्स हैं आज के डेट में, अनलिमिटेड इंटरनेट आपके पास है, तो प्रॉब्लम कहाँ आ रही है? जिन लोगों ने आपको अब तक आपने उनको टच किया है, देखिए हर आदमी डेली 2-3 लोगों से बात करता है इस प्रोग्राम में पार्टिसिपेट कराने के लिए, और वो 2-3 लोग, हर आदमी जब 2-3 नए लोगों से पार्टिसिपेट करेगा तो आज आपके पास बैकलॉग बहुत अच्छा इकट्ठा हो गया होगा, यानी बहुत सारे पुराने लोगों से आपने बात कर रखी होगी. तो आज उनको बात करके बताइए कि आज लॉकडाउन की स्थिति में भी हमारा काम नहीं रुका है, हम लोग वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं, हम लोग घर से ही काम कर रहे हैं. तो ये चीज आप जब अपने लोगों को बताएंगे तो उनको प्रोग्राम समझ में आएगा ना. आज पूरी अर्थव्यवस्थाएं, देशों की अर्थव्यवस्थाएं छिन्न भिन्न हो चुकी हैं, खत्म हो चुकी हैं, और हम लोग आज भी काम कर रहे हैं. आज भी मैंने कल ही बताया था, शुरुआत में बताया था कि जो प्रोडक्ट बेस्ड कंपनीज हैं, जो हेल्थ केयर में या और भी बहुत सारी चीजें, मैं नाम नहीं लेना चाहता उन कंपनीज का, आज उनके जो आज जो उनकी प्रोडक्ट डिलीवरी सिस्टम उनका सारा गड़बड़ा गया, तो आज उनको भी प्रॉब्लम आ रही है. लेकिन हम लोग घर बैठ के काम कर रहे हैं, घर बैठ के हमें चीजें मिल रही हैं सारी चीजें. ठीक है, तो सर अनब्लॉक CRU सेल कैसे होगा? सर मैंने आपको बताया ना, सर्वर अली जी पूछ रहे, सेल नहीं होगा. पहली बात, इसको थोड़ा करेक्शन कीजिए, अनब्लॉक CRU एक्सचेंज कैसे होगा ये आपको हमेशा ध्यान रखना है. सेल जब होगा, जब आप एक्सटर्नल एक्सचेंज पे आ जाएंगे. ठीक है, तो ये जो है, आप सर्वर जी मेरी टीम में आते हैं, हम लोग शाम को एक वेबिनार करेंगे, हम उस पर स्पेशल हम बात कर लेंगे, उसमें कोई दिक्कत नहीं है. सर आप VIP CRU क्लब दिला सकते हैं क्या? सर मैं नहीं दिला सकता संजीव कुमार जी, सभी पे ऑप्शन आएगा. आज का वेंद्री सर का वेबिनार देखिएगा, सब पे ऑप्शन आएगा. नहीं समझ में आएगा तो हम इसी के ऊपर कल एक हिंदी वेबिनार जरूर करेंगे और उसमें सारी चीजें सबको पता लगेंगी. नहीं कंटिन्यू है सर, लास्ट था मार्च एंड, मुझे पता नहीं क्या बोल रहे हैं. नरेश जी मेरा रेफरल पर्सन मुझे ज्वाइन करके गायब हो गया, देयर इज नो कॉन्टेंट. अब सर इसको तो आप उन्हीं से कॉन्टेक्ट कीजिए. रजनीश शर्मा, अनब्लॉक CRU को परचेस किए तो उनको डब अकाउंट में डाल सकते हैं? बिल्कुल, अनब्लॉक CRU आप डाल सकते हैं. ठीक है आत्मराज जी, आपको तो VIP CRU क्लब में ऑलरेडी हैं और लीडरशिप काउंसिल वाले ग्रुप जो बना हुआ है उसमें भी आप हैं ऑलरेडी, उसमें तो आपके पास नंबर होगा ही मेरा. HDFC बैंक अकाउंट सर प्रकाश खागरे जी, HDFC बैंक अकाउंट कंपनी अभी कुछ टाइम तक नहीं लेके आएगी क्योंकि अभी लॉकडाउन भी है तो बैंक में आना जाना नहीं हो रहा है. ठीक है ना, जो भी रिस्पॉन्सिबल लोग हैं उनका जाना जाना नहीं हो रहा, और बैंक में यही प्रॉब्लम आ रही थी, लोग कैश डिपॉजिट कर रहे थे और बैंक से लगातार नोटिस कंपनी को रिसीव हो रहे थे. ठीक है ना, तो इसलिए जो है नहीं होगा ये अभी. CRU का किस चल रहा है, लॉक कब होगा? सर ये तो किस्त का प्रॉब्लम तो सबके साथ है. हु इज मार्केट एंड सर हियर इज हु इज मार्केट एंड हु इज मार्केट. सर मुझे आपका सवाल समझ में नहीं आया. हाउ आई पुट इन डेपो अकाउंट, ये आज बताया जाएगा विजय जांगला जी, क्योंकि डेपो अकाउंट अभी शुरू होगा. ऑल पार्टनर विल पार्टिसिपेट इन स्टेकिंग? यस, सारे पार्टनर स्टेकिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, स्टेकिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, चाहे वो VIP CRU क्लब के हों, चाहे वो नॉन VIP क्लब के हों,
चाहें, लेकिन उनके पास अनब्लॉक सीआरई होना कंपलसरी है, तभी कर पाएंगे। ठीक है, अब उसको अगर किसी के पास अनब्लॉक नहीं है, अनब्लॉक नहीं है तो वो मार्केट से एक्सचेंज करके अनब्लॉक ले सकता है। लॉकडाउन की वजह से इंस्टॉल लेट हो रही है, कुछ हेल्प मिलेगी सर कंपनी की तरफ से? सर विनोद कुमार जी, ये तो देखिए, ये तो आंधे सर ही जाने, इसमें तो मैं कुछ भी नहीं बता पाऊंगा आपको। ठीक है सर, जिसको सीआरयू नहीं मिला दिल्ली बैंक का, वो क्या करे? सर इसका जवाब मेरे पास बिल्कुल नहीं है। कंपनी ने एक मियाद दी थी, एक टाइम दिया था, उस टाइम तक जिन लोगों ने अपने अपने फोटो इवेंटी के अपलोड कर दिए, सब कुछ हो गया, उनको मिल गया। बाकी लोगों ने, जिन लोगों ने 8 जनवरी के बाद आई सब कुछ कराया, उनको कंपनी नहीं दे रही है, क्योंकि कंपनी ने 8 नवंबर तक का टाइम दिया था, 8 नवंबर के बाद नहीं मिला है। 12-13 अक्टूबर प्रोग्राम था, और उसके बाद कंपनी ने लगातार 17 और 8 25 दिन दिए, और 25 दिन भी लोगों ने नहीं करा, अपलोडिंग नहीं करी, तो उनको अब कुछ नहीं मिलेगा। प्लीज एक्सप्लेन अबाउट स्टेकिंग, ऑल पार्टनर विल पार्टिसिपेट ओनली और वीआईपी शेयर होगी। स्टेकिंग में मनोहर चौहान जी, सभी लोग पार्टिसिपेट कर सकते हैं, जरूरी नहीं है कि वो वीआईपी सीआरयू क्लब का ही बंदा हो, हर आदमी पार्टिसिपेट कर सकता है स्टेकिंग में। सर जी नेम डालने के लिए बोले सभी को, बिल्कुल सर, रविंद्र शर्मा जी ने बिल्कुल ठीक कहा है। आगे से मैं उन्हीं लोगों के सवाल लूंगा जिन लोगों का स्क्रीन पे नाम लिखा होगा और वीडियो ऑन होगा। मैं अगस्त में सीआरयू लिया हूं तो क्या वीआईपी सेलों में मेरा आना सही होगा? बिल्कुल सर, आपका आना बिल्कुल सही होगा, क्योंकि शंकर जी जब आप वीआईपी सीआरयू क्लब में आएंगे तो आपको एक बेनिफिट नहीं है, आपको आने वाले टाइम में जो और एजुकेशन पैकेजेस हैं, अगर आपको जैसे मैराथन का पैकेज है, या और आगे जो शेयर ट्रेडिंग के पैकेजेस, क्रिप्टो करेंसी ट्रेडिंग के पैकेजेस, फॉरेक्स ट्रेडिंग के पैकेजेस कंपनी बताएगी, उनको वेबिनार करा करेगी, वो सब चीजें आपको सीखने को मिलेंगी। वो सब चीजें कैसे सीखेंगे अगर आप वीआईपी सीआरयू क्लब में नहीं होंगे? ठीक है, आप एक बात और, जो वीआईपी सीआरयू क्लब में हो उनको लॉयल्टी बोनस ज्यादा मिलेगा। कंपनी का देखिए लॉयल्टी बोनस का क्या क्राइटेरिया है, 10% टोटल टर्नओवर में से कंपनी निकालती है, उसमें से 10% टर्नओवर में से सभी सीआरयू होल्डर्स को बराबर बराबर बांट देती है। लेकिन अब कंपनी जो है वीआईपी सीआरयू क्लब ला रही है, और इसमें कंपनी डिफ्रेंशिएट करेगी जो लोग एक्टिव लोग हैं और जो लोग डॉर्मेंट लोग हैं, जो लोग इनएक्टिव हैं और जो एक्टिव हैं उनमें डिफ्रेंशिएट करेगी। जो एक्टिव लोग यानी जो वीआईपी सीआरयू क्लब में पार्टिसिपेट करेंगे उनको ज्यादा लॉयल्टी बोनस मिलेगा, और जो नहीं करेंगे उनको कम मिलेगा, बटेगा उतना ही जो कंपनी का टर्नओवर का 10% है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं साहब। अनब्लॉक सीआरयू क्या है? रौचन उज्जल जी, पूरी कहानी खत्म हो गई और आपको अनब्लॉक ही समझ में नहीं आया तो आप जो मेरा ये जो यूट्यूब चैनल है उसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और इसमें जो आज का वेबिनार है अगले 5 घंटे में अपलोड हो जाएगा, इसको दोबारा इसका रिपीट टेलीकास्ट देख लीजिएगा। ठीक है, मानस मिश्रा, सर मैं अकाउंट मेन अकाउंट से सीआरयू बाय होगा हो गया है, बोनस अकाउंट से भी बाय नहीं बाय हो रहा है, प्लीज हेल्प मी। सर देखिए इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो तो नीचे आपके पास ऑप्शन लिख के आता है, आप आज का वीडियो दोबारा देखिएगा उसमें समझ में आ जाएगा। मेन अकाउंट या बोनस अकाउंट किससे आप परचेज करना चाहते हैं वो आपको वहां लिख के आ जाता है। मैंने कहा 2000 में सीआरयू लिया है तो क्या वीआईपी सीआरयू क्लब में आना सही होगा? बिल्कुल शंकर जी सही होगा, उसमें आपको एक चीज नहीं बहुत सारे बेनिफिट मिलेंगे आपको। स्टेज 3 का कब अनलॉक होगा? स्टेज 3 का कब अनलॉक होगा? मार्च अप्रैल मई के अंदर, मई के अंदर स्टेज 3 वालों का, जो लोग मई में आए थे उनका अनलॉक मई 2020 में होना शुरू हो जाएगा। शंकर जी मैं कंसल्टेंट हूं, वेरी गुड शंकर जी, बहुत बढ़िया। सर वीआईपी क्लब में आने के लिए क्या करना होगा? वो उसका रियलमी 2 प्रो, मैं कल से जिन लोगों का भी नाम नहीं लिखा होगा मैं उसमें उनसे बात नहीं करूंगा, उनके जवाब भी नहीं दूंगा। ठीक है, आज आपको छूट है। तो वीआईपी क्लास सीआरयू क्लब में आने के लिए आपको कल से आंधे सर आज बताएंगे कि क्या करना होगा, उसी चीज को फॉलो करिएगा, बाकी इसको मैं कल हिंदी में सबको बताऊंगा। सर जी वीआईपी सीआरयू क्लब में मंथ पेमेंट करना पड़ेगा या वन टाइम देनी होगी पेमेंट वीआईपी क्लब के लिए? सर फीस है ही कितनी? पार्टनर और एजेंट के लिए $10 जो एक्सपेक्टेड है, बाकी मैं आपको कल और खुलासा करूंगा। पार्टनर एजेंट के लिए 10 यूनिट्स, कंसल्टेंट के लिए 20 यूनिट्स, मैनेजर के लिए 30, लीड मैनेजर के लिए 40, टॉप मैनेजर के लिए 50, वाइस प्रेसिडेंट के लिए 70 एंड प्रेसिडेंट के लिए 100 एक्सपेक्टेड है, अप्रॉक्स बता रहा हूँ आपको। बाकी जो एक्चुअल फिगर्स है वो बैक ऑफिस में ही आज आ जाएंगी मुझे लगता है, तो पता आपको लग जाएगा, बाकी आंधे सर बताएंगे। ठीक है, बाकी मैं इसको कल हिंदी रूपांतर करके आपको बता दूंगा, और आपको वन टाइम मंथली में एक बार देना होगा, हर मंथ देना पड़ेगा। लेकिन उस मंथ में भी ये नहीं कि आप उसको भी टुकड़ों में डांट दें, उसको टुकड़ों में बांटा नहीं जाएगा। सर कितने अनलॉक सीआरयू होने पर रुपए में कैसे विड्रॉल करेंगे? सर रुपए में नहीं, यहाँ पर अभी आप रुपए के जो ऑप्शन है, जो यूजीपे वगैरह
के थ्रू आने वाले टाइम में भविष्य में आएंगे। फिलहाल अभी बिटकॉइन, इथेरियम, लाइटकॉइन, बिटकॉइन कैश के थ्रू है। और आज बिटकॉइन की सेल क्रय विक्रय करना, बिटकॉइन, इथेरियम, लाइटकॉइन, क्रिप्टो करेंसी का क्रय विक्रय करना, सेल परचेस करना के ऊपर कोई रोक नहीं है। आप कर सकते हैं, बस अपने बिटकॉइन पे, इथेरियम पे, लाइटकॉइन पे, क्रिप्टो करेंसी के जो ट्रेडिंग पे या खरीद और फरोख्त पे आपका जो भी प्रॉफिट होता है उस पर सरकार को कर जरूर दीजिएगा, टैक्स जरूर दीजिएगा, तो आपका, आप बिल्कुल सेफ है, आप सेफली काम कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, डिपो अकाउंट के अलावा सीआरयू रहेंगे, उन पर डिविडेंड मिलेगा क्या? बिल्कुल सर, डिपो अकाउंट में आपको लॉयल्टी बोनस और जो बोनस प्रॉफिट है वो नहीं मिलेगा। बाकी बाकी आपके पास जो अनलॉक सीआरयू आपके पास है, आप उन्हें डिपो में भी नहीं डाल रहे हैं और आप किसी को एक्सचेंज में भी नहीं दे रहे हैं, तो आपको रेगुलर उस पर जो है लॉयल्टी बोनस और डिविडेंड मिलेगा। अब कोई सवाल आप लोगों ने पूछा नहीं, लेकिन मैं बता दे रहा हूँ, डिपो अकाउंट में क्यों लॉयल्टी बोनस और डिविडेंड नहीं मिलेगा, समझिए, क्योंकि कंपनी आपको ऑलरेडी अनब्लॉक सीआरयू के बदले अनब्लॉक सीआरयू दे रही है, तो फिर आपको कंपनी नहीं देगी लॉयल्टी बोनस और बोनस प्रॉफिट, आपको डिपो अकाउंट में नहीं देगी। एक ही चीज मिल सकती है, या तो आप वो ले लीजिए या वो ले लीजिए सीआरयू। मतलब अमित गुप्ता जी पूछ रहे हैं, वीआईपी क्लब में कितने मंथ तक देना पड़ेगा, मेरा मैनेजर पोस्ट है सर। सर देखिए, ये डिपेंड करता है, अभी वीआईपी सीआरयू क्लब तो रेगुलर चलता रहेगा, ठीक है ना, और जो भी कंपनी उसकी मंथली सब्सक्रिप्शन तय करेगी वो आपको मंथली मंथ वाइज देना पड़ेगा। मनीष कुमार जी, सर आप आज मान लग रहे हैं, थैंक यू मनीष जी। नितेश दाटवे जी, सर 14,300 सीआरयू पैकेज बिटकॉइन से खरीदते हैं तो आईएनआर के हिसाब, आईएनआर का हिसाब कितना होता है चार्जेस पकड़ के? देखिए, बिटकॉइन से आपको अपने आप जाकर आपको देखना पड़ेगा, बिटकॉइन से करने के बाद जो एक ट्रांजेक्शन ना के बराबर ट्रांजेक्शन फी लगती है वो लगेगी। जस्ट अ मिनट, ओके, है ना, तो वो बहुत, बिटकॉइन से आपको सस्ता ही पड़ने वाला है, नॉर्मली आपको सस्ता ही पड़ने वाला है, क्योंकि डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड से प्रॉब्लम क्या आता है, डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड से प्रॉब्लम ये आता है कि बैंक अपने चार्जेस लेता है इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन के, तो इसलिए वो आपको महंगा पड़ता है। ठीक है, अमित कुमार गुप्ता जी थैंक्स बोल रहे हैं, थैंक यू सर, थैंक यू, थैंक्स ऑल। आज के रिलेटेड कोई टॉपिक से अगर कोई क्वेश्चन अभी भी बाकी रह गया हो तो प्लीज मुझसे पूछिए, क्योंकि ठीक 15 मिनट बाद, 14 मिनट बाद आंधे सर का वेबिनार शुरू हो जाएगा। ठीक है, और अगर किसी को कुछ माइक ऑन करके अगर कोई चीज पूछनी है तो अपना हैंड रेस करे और जो है मैं उसको, मैं बोलता हूँ, जो भी हैंड रेस करना चाहे वो कर सकता है और वो अपना सवाल पूछ सकता है। सबसे पहले विष्णु कुमार जी ने हैंड रेस किया हुआ है, मैं उनको अनम्यूट कर रहा हूँ। हेलो, बोलिए। गुड आफ्टरनून सर। गुड आफ्टरनून सर। सर मान ली सर, 1300 सीआरयू का परचेज दिखा रहा है सर, 13,200 का, तो उसका वर्तमान वैल्यू अभी कितना होगा सर? मैं आपका सवाल नहीं समझा। जैसे मान ली सर, 13,200 सीआरयू का संख्या है सर, तो उसका वर्तमान वैल्यू अनलॉक की है या लॉक की है? अनलॉक की है, अनलॉक है सर, अनलॉक। यानी आपने मार्च 2019 में परचेज किया था? नहीं, 2020 में सर, जनवरी 2020 में। नहीं सर, तो आपका अनलॉक नहीं हो सकता ना, आपको अनलॉक के लिए इंतजार करना पड़ेगा 350 दिन का, तब आपका 1% अनलॉक होगा। राइट, थैंक यू, ठीक सर। प्रमोद जी को अनम्यूट कर रहा हूँ, बोलिए प्रमोद जी। प्रमोद जी आपने हैंड रेज किया हुआ है, प्रमोद जी शायद उपलब्ध नहीं है। तुलसी राम जी अनम्यूट कर रहा हूँ, तुलसी राम जी बोलिए, शायद उपलब्ध नहीं है। राजेंद्र जी, हेलो सर, राजेंद्र जी को मैंने अनम्यूट किया, राजेंद्र जी प्लीज बोलिए। हाँ सर, जो हर रोज आप वेबिनार लेते हैं वो थोड़ा नए नए लोग इसमें ज्वाइन होते हैं, इसलिए कंपनी के बारे में पूरा डिटेल्स भी थोड़ा बताती जाइए। देखिए सर, एक बात आपको राजेंद्र जी समझनी पड़ेगी कि अगर हम डेली बेसिक वाली प्रेजेंटेशन लेंगे तो, देखिए हमारा इस लॉकडाउन रैपिड जूम मीटिंग स्टिल लॉकडाउन का पर्पस क्या है कि हम डेली नए नए टॉपिक लें। अब आप इमेजिन खुद करिए राजेंद्र जी, अगर मैं डेली डेली नए लोग तो डेली जुड़ रहे हैं, पूरे भारत में जुड़ रहे हैं, पूरी दुनिया में जुड़ रहे हैं, तभी तो ये प्रोग्राम आगे बढ़ रहा है। अगर मैं डेली सेम प्रेजेंटेशन लेता रहूं yes, तो आप लोग कल से दिखाई नहीं पड़ेंगे, शायद आप दिखाई पड़ेंगे, बाकी लोग दिखाई नहीं पड़ेंगे। मैं सर सेम नहीं बोल रहा हूँ, जैसे कल आपने लिया
वैसे अलग अलग टाइप का सेशन लीजिए। अभी तो देखिए, कल मिशन एंड विजन पे बात किया, आज हमने इंटरनल एक्सचेंज पे बात किया, कल क्योंकि आज एंद्रे सर का प्रोग्राम है, कल उसके ऊपर ट्रांसलेशन के ऊपर जो भी वो प्रोग्राम बताएंगे कल उनके ऊपर बात करेंगे, फिर उसके बाद हम किसी और दिन जो है मतलब जो है बिटकॉइन वर्सेज सीआरयू के बारे में बात करेंगे, किसी और दिन हम जो है मतलब बैक ऑफिस के कुछ प्रोग्राम के बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो रेगुलर यही मैं चाहता हूं, अलग अलग टॉपिक ही रहेंगे, हमेशा अलग अलग टॉपिक रहेंगे, ठीक है। थैंक यू सर। शंकर जी को मैंने अनम्यूट किया है जी। अतुल जी, सबसे पहले आपको सर बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू सर। क्योंकि आपका और भावना मैम का, इन दो आदमी का वेबिनार देख लिया जाए तो फिर कोई सवाल नहीं रहता है। थैंक यू सर। तो इसलिए सर आपको बहुत बहुत, शिव शंकर गुप्ता का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत अच्छा था आपका वेबिनार। थैंक यू सो मच। थैंक यू सर। रौचल उज्जल जी, मैंने आपको अनम्यूट किया है। हेलो, हाँ बोलिए सर। सुन रहे हैं ना सर? हाँ सुन रहे हैं सर, बोलिए। ये जो अभी जो नया आदमी अगर जॉइन करेंगे तो वो नया सीआरओ मिलेगा क्या नहीं आपका ऑफर में? जो 150 फ्री में गिफ्ट दे रहा था, बिल्कुल अभी है, अभी भी है, लेकिन आपको 10 यूनिट से एकेडमी ऑफ प्राइवेट इन्वेस्टर एपीआई के आप लिंक से जब ज्वाइन करेंगे तभी आपको 100 सीआरयू फ्री मिलेंगे। अच्छा, एपीआई के माध्यम से करना पड़ेगा, लेकिन 10 यूनिट्स उसमें देना पड़ेगा, यानी पहले 10 यूनिट्स का परचेस करना पड़ेगा, फिर 10 यूनिट्स में जितने आएंगे वो तो मिलेंगे ही आपको, साथ में 100 यूनिट्स के आपको एक्स्ट्रा मिलेंगे। अच्छा अच्छा, ठीक है सर। और मैं 6 नंबर स्टेज में $350 खरीदा था। ओके। तो अभी हमारा यहाँ जो जिस दिन हो जाएंगे उस दिन अनलॉक हो जाएगा आपका। तो जो सिग्नल है ना वो 75% दिखा रहा है, तो अब मैं एजेंट बनने के लिए और कितना परसेंट देने से कितना शेयर मतलब 75% और चाहिए, या तो आप अपने नीचे, आपको एजेंट बनने के बाद कंसल्टेंट आपको बनना है ना, अभी एजेंट है आप? एजेंट बनना है हमको, एजेंट बनना है। तो आपको दो पार्टनर्स करने हैं अपने, एक पार्टनर आपका हो गया होगा, एक पार्टनर आप और करेंगे, कितने लोग हैं आपके नीचे अभी? अभी है 7-8 लोग। उसमें से 200 यूनिट्स के मिनिमम पैकेज कितने लोगों ने लिया हुआ है? 200 यूनिट मतलब दो लोग लिया हुआ है, एक $250 एक 200 का। सर तो फिर तो आपका हो गया होगा, आपका खुद का इन्वेस्टमेंट कितना है? $350। तो आपको सर, आप अपने अपलाइन से बात कीजिएगा, आप अपने स्पॉन्सर से बात कीजिएगा, आपका जो एजेंट हो जाना चाहिए अब तक, ठीक है? आपका पार्टनर रेज नहीं होगा, या आपका मतलब कोई भी और छोटा सा कोई प्रॉब्लम है जिसकी वजह से नहीं हो रहा होगा, वो आपके अपलाइन सॉल्व कर देंगे, ठीक है सर? थैंक यू। तो अपलाइन में वो हमको वो जो लिंक देता है नहीं है, बात बोलता है नहीं वो लोग, तो सर अपलाइन से बात कीजिएगा या हेल्प सेक्शन पे जाके बात कीजिएगा, वहां से आपको जानकारी मिल जाएगी। और इस पर भी हम एक वेबिनार करेंगे कि आपको पार्टनर रैंक कैसे रेज करनी है, कोऑपरेशन को कैसे साइन करना है, एग्रीमेंट कैसे साइन करना है, इस पर हम एक स्पेशल प्रोग्राम करेंगे, ठीक है? थैंक यू। ठीक है सर, ओके। मुश्ताक चौरसी चल कासिया जी, बोलिए सर। नीचे जो लिखा उसका, जीतू कुशवाहा जी प्लीज बोलिए। जी सर, बोलिए सर। नमस्कार सर, मैं जीतू कुशवाहा झांसी से बात कर रहा हूँ, और बहुत बहुत धन्यवाद सर आपके वेबिनार के लिए। आप इतना अच्छा मोटिवेशनल और एक स्पीकर हमारे लिए हैं, जो हमें एक बहुत समय समय पर गाइड करते रहते हैं, और मैं इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, पूरी टीम को धन्यवाद देना चाहता हूँ। मेरा सवाल शॉर्ट टर्म में है कि जो एपीआई वॉलेट है हमारा, उसमें हम 10 यूनिट्स का जो हमारा अभी जो लग रहा है, 10 यूनिट्स हम लोग दे रहे हैं, तो इसका मुझे समझ में नहीं आया कि हम लोग इसको वो वॉलेट पे क्यों दे रहे हैं, और उसके बदले में हमें सीआरयू भी नहीं मिल रहे हैं। एपीआई के ऊपर हम स्पेशल वेबिनार करेंगे, ठीक है ना, 2 या 3 दिन के अंदर ही करेंगे, तो आपको उसमें जवाब। अच्छा सर, एक चीज और शॉर्ट आउट में करना चाहता हूँ, जैसे कि कंपनी ने अपने बैक ऑफिस पे बोल रखा है कि आप क्रिप्टो करेंसी से अगर आप यूनिट परचेस करते हैं तो 10% हम एक्स्ट्रा देंगे, ठीक है सर? तो चेक करना पड़ेगा कि अभी वो ऑफर है नहीं है, क्योंकि 31 मार्च तक वो ऑफर था, अभी है या नहीं है वो चेक करना पड़ेगा।
और आज पता लग जाएगा, आज आंध्र सर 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 मैं 31 मार्च के पहले, अरे मैं 31 मार्च के पहले की बात कर रहा हूँ और बैक ऑफिस पे कई बार लिख चुका हूँ, लेकिन मुझे 10% तो मिलता ही नहीं है, लेकिन जितने यूनिट में डालता हूँ उससे कम ही मिलता है। ऐसा नहीं है, ऑटोमेटिक सिस्टम है, उसको कोई कुछ कर ही नहीं सकता, वो तो बाय डिफॉल्ट सॉफ्टवेयर के थ्रू होता है। ठीक है, तो आप ये तो यही तो थोड़ा सा कंफर्म जी आप जी जी सेक्शन पे आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। हेलो सर, नमस्कार सर। हाँ सर, मैं ये पूछना चाह रहा हूँ, एपीआई के द्वारा जो खरीदारी कराएंगे, एपीआई के बारे में सर हम 2-3 दिन में वेबिनार करेंगे, अभी समय नहीं है, हम आज के टॉपिक के बारे में कुछ चर्चा हो तो बताइए प्लीज। ओके सर, ओके, थैंक यू। राजेश कुमार रजक जी, बस लास्ट में अनुरोध कर रहा हूँ, बोलिए सर जी। नमस्कार सर, मैं तो श्रीनगर में हूँ, इसलिए मेरा अभी नेट भी बहुत कम चल रहा है, इसलिए मैं देख नहीं पाता हूँ, लेकिन यूट्यूब पर ग्रुप में मैसेज आया हुआ है आपका, तो मैंने सुना था सर आपका। लेकिन इसमें सर जो इसे मैंने, हम लोग 2 आदमी ज्वाइन किया था, फैमिली और मैं, तो इसमें क्या एजेंट बनाना जरूरी है क्या सर इसमें? तो कोई जरूरी नहीं, आप आगे किसी को भी जिंदगी में रेफर नहीं करेंगे तो कंपनी की तरफ से कोई रिस्ट्रिक्शन, कोई बाउंडेशन आपके ऊपर नहीं कि आप रेफर प्रोग्राम में पार्टिसिपेट करेंगे, ये आपका आपका अपना डिसीजन है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर रेफर करना होगा तो क्या करना पड़ेगा सर? सर वो आप अपने अपलाइन से बात करेंगे, पता लगेगा। अच्छा सर, क्या बोलते हैं लॉक अनलॉक या क्या होता है सर इसमें? सर ये तो पूरी कहानी खत्म हो गई, और आपको अब आप पूछ रहे हैं लॉक अनलॉक कैसे? मैं सुना नहीं था सर, मैं तो पूरा वीडियो का लिंक दोबारा देख लीजिएगा, आपको पता लग जाएगा। थैंक यू सर। ठीक, ओके, थैंक यू सर। तो दोस्तों ठीक 5 मिनट रह गए हैं और हम आज के इस प्रोग्राम को खत्म कर रहे हैं, और मैं आज का इस प्रोग्राम, मात्र 119 लोग बचे हैं, आज के प्रोग्राम आपको कैसा लगा, और 10 to 1 पे, 1 के स्केल पे आप प्लीज रेटिंग दीजिए जरूर, ताकि मुझे भी पता लगे आज का प्रोग्राम आपको कैसा लगा। 10 से 1 की रेटिंग दीजिए, 10 यानी हाईएस्ट एंड 1 यानी लोएस्ट। ऑल 10, मनोज कुमार जी ने 9 दिया, थैंक यू मनोज जी। थैंक यू ऑल फ्रेंड्स, कल हमारा प्रोग्राम रहेगा, और कल प्रोग्राम में आप लोग टाइमली आ जाइएगा, कल लोग टाइमली आ जाइएगा, ये प्रोग्राम का मैंने आपको स्क्रीन पे दे दिया है। कल हमारा मेन टॉपिक रहेगा आंद्रे सर के वेबिनार का हिंदी रूपांतरण, ठीक है, और समरी रिपोर्ट पे हम पूरी चर्चा करेंगे, पूरी कोशिश करेंगे कि आपको एक एक जानकारी उपलब्ध कराई जाए, और कल हम बिल्कुल टाइम पे शुरू कर देंगे अपना कार्यक्रम, ठीक है। तो बाकी जो है मैं अब सबसे विदा लेना चाहूंगा, क्योंकि ठीक कुछ ही मिनट बाद आंध्र, ठीक 4 मिनट बाद आंध्र सर का प्रोग्राम शुरू हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, राइट, ठीक है फ्रेंड्स, अब तक के लिए, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।